Yeah, now it is started. Right, so good afternoon, everyone. It is my proud privilege today to welcome Professor Kaushal Kishore, Professor and Head School of Education, Central University of South Bihar. And I am extremely beholden to you, sir, for accepting our invitation to deliver this very pertinent lecture on a theme that is, you know, so common, simple, but yet so confusing and challenging for young scholars and researchers. I would like to mention that Professor Kishore, since I have known him personally for just over an year, but since this interaction, I have found him to be a person of high integrity and knowledge. And I find that his hold on the field of educational research and especially educational statistics is second to none. I am extremely impressed by the kind of contribution he has made into the field of education, the kind of papers he has published, the kind of conferences he has presented in. And I'm also happy to say that he has also accepted our invitation to be on the board of studies of the college. And sir, in the next 10 to 15 days, we'll be having the meeting of the board of studies. So we'll be requesting your august company on that board as well, because we are looking now at the future of teacher education, and with scholars of your caliber joining our college and our committee, we hope to, you know, bring some meaningful changes in the field of teacher education, especially at the postgraduate level, and to make it, you know, a world-class program beyond the rigid limits of the NCTE and other bodies, so that the students who pass out of the PG programs from our college have those skills and abilities and that kind of an aptitude, especially in the field of research, that whenever they go either for their higher studies or for their job, you know, they are always seen as a distinct student from other students from different universities. So I'm sure that with your coming and joining hands with us, we will be able to bring that meaningful change. And I hope and believe that your interaction today with our students and faculty will be very meaningful. They'll all be listening with, you know, open ears and with a lot of you know, expectations to learn something new, and so am I. So without taking much time, I'll request Nishtha ma'am to kindly have the proceedings further, and I once again welcome you today, sir. Thank you, principal sir. Now I request Professor Kaushal Kishore sir to start his lecture. Thank you, Dr. Rana, and thank you, Dr. Gupta, for your kind words. And it's an honor for me actually to be associated with your reputed college, and thank you for having me in your board of studies. Thank you for that proposal, and thank you for having me here in this today's session. And Dr. Rana, before I go ahead, let me understand the constitution of this group. The most of them are PG students. Yes, sir. Yes, sir. Sir, students are from PG department, M.Ed and M.A. education from first semester as well as from the fourth semester, and M.Phil students are also there, and sir, staff of PG department is there. Okay, and they are comfortable with both the languages, English and Hindi as well, I think? Yes, sir. Perfect. Yes, perfect. Sir. Okay. So, and how many of them are from first semester, M.Ed or M.A. education? Sir, 35 students from first semester and 45 from fourth semester. Okay. So the first semester students are, I think, must be going through their core paper research methodology, the basics, basic things. So it's about, thank you once again and a very good evening, dear students. Whenever I will be interacting about anything on this platform, please feel free to stop me anywhere and just say, sorry, baat samajh mein nahi aayi, fir se bataiye. We have sufficient time. Aaj baat puri bhi nahi hogi to kabhi dobara kar lenge, lekin jitni ho baat wo puri ho acche se. Ji sir. And one disclaimer before going ahead, that research methodology, whatever you study in your PG, is interconnecting topics. There are interconnecting topics in research methodology. Things are related to each other. So whatever you learn today, whatever we discuss today, ghar jaane ke baad usko zarur se padhiye, dusre sources se, dusri kitabon se,
सो दैट रिसर्च और स्टैटिस्टिक्स के साथ एक बड़ा इंटरेस्टिंग फिनोमेना होता है कि सब लगता है क्योंकि लॉजिकल सब्जेक्ट है एंड हूसोएवर लव्स लॉजिक उसको लगता है कि ये तो सब समझ में आ गया, अच्छा तो है, बात सिंपल तो है, लॉजिकल है, अच्छी बात है. बाद में वही चीजें थोड़ा कंफ्यूज करती है इफ यू डू नॉट प्रैक्टिस इट. सो कीप ऑन प्रैक्टिसिंग, कीप ऑन रीडिंग, कीप ऑन आस्किंग क्वेश्चंस, asking questions to your teachers. I'm also there. Now I'm a part of Board of Studies, so I'm also as a teacher in your department, in your institute. So you are free to ask questions anytime, any day. But don't just leave whatever you learn here, just here. You take it with you and just cross-verify it with other books, whatever I'm saying. And one more thing, one disclaimer to first semester students, there might be some things which you have not studied yet, so don't worry about those things. ये सारी चीजें आने वाले time पर पूरी हो जाएंगी. आप जब fourth semester में पहुंचेंगे तब तक उनमें से बहुत सारी चीजें जुड़ जाएंगी, लेकिन अभी हम कुछ common sense की बातें करेंगे जो आमतौर पर आप सभी समझते हैं. Okay. One more thing. Research or statistics, if any one of you have, either from MA education or MEd, has this idea that I'm not a person of mathematics, I'm not a person of science, so it's tough for me to understand statistics, so just throw this misconception away. It's a kind of misconception. Statistics is not mathematics at all. Some fundamental mathematical operations are used in statistics. And those fundamental operations are addition, subtraction, multiplication and division. That's all. और जोड़ना घटाना आप सब जानते हैं. Even if you don't know addition, subtraction, multiplication and division, calculator, simple mathematical calculators are permitted in statistics. So no risk of mathematics is there. If you are afraid of mathematics in any case, so don't worry about that. Statistics is not mathematics at all. There are different departments of mathematics and statistics in institutions and university. Statistics department alag hota hai, mathematics department alag hota hai. Dono alag alag kaam kar rahe hain. And we are even not studying the statistics. We are actually understanding applications of statistics. We are simply applying the statistics which statistician has already done. To hamara kaam statistics ka bhi nahi hai. पहली बात तो मैथमेटिक्स बिल्कुल नहीं है, फिर स्टैटिस्टिक्स भी नहीं है हमारे पास. स्टैटिस्टिक्स में से कॉमन लॉजिक लगाने का काम है. कॉमन लॉजिक अगर आप पीजी में पढ़ रहे हैं तो सभी के पास होता है, उतना सा सिर्फ काम है. तो उस कंसेप्शन अगर कहीं से बैठा हुआ मिसकंसेप्शन दिमाग में, उसको निकाल के बात शुरू करेंगे. बिल्कुल लॉजिक गेम है. अगर आप लॉजिक यूज करते हैं तो स्टैटिस्टिक्स आती है. सो इज विद हाइपोथेसिस और आज का जो टॉपिक. लेट अस स्टार्ट हाउ दिस फिनोमेना ऑफ हाइपोथेसिस or this concept of hypothesis comes in between. Research, you have studied, all the first semester and fourth semester students must have studied that research is about connecting some missing links in the frame of knowledge, or just empirically verifying something. And in research, when we try to look with a different dimension or look searching for different dimensions of our existing knowledge, or when we see ki something is happening which we are not actually directly accepting it, it is challenging our established knowledge, the research starts. How? आप कैसे कोई रिसर्च की प्रॉब्लम चूज करते हैं, कैसे रिसर्च स्टार्ट होती है? I hope in psychology paper you must have heard the name of Piaget. Is it? Piaget का नाम सुना है आप लोगों ने? Yes sir. Okay. अब मुझे बीच-बीच में से ऐसे बोल-बोल के बताते रहिएगा. Okay? कभी facial expression भी दे सकते हैं और कभी orally बता सकते हैं, कभी comments में लिख सकते हैं. लेकिन बताते रहिएगा कि आप हैं यहाँ पर. प्याजे का नाम सुना है तो ऐसे ऐसे वाइगोत्स्की का नाम सुना है? यस सर. ओके. इन दोनों लोगों ने कुछ कॉन्सेप्ट्स दिए थे. एक कॉन्सेप्ट है जिसमें से जोन ऑफ प्रॉक्सिमेट डेवलपमेंट, ZPD. यस सर, वाइगोत्स्की ने दिया. यस, वाइगोत्स्की ने दिया. और एक है कॉन्सेप्ट जिसमें
equilibrium, disequilibrium, equilibrium. Have you heard this phenomena? Piaget discussed this phenomena. Yes, in the process of learning. Okay, main quickly isko brief karta hun. What actually Piaget is saying? Piaget says that when whatever knowledge is with us, that remains or that stays in equilibrium form. कोई भी दुनिया की कोई भी चीज, न केवल नॉलेज, न केवल ज्ञान, कोई भी चीज दुनिया की इक्विलिब्रियम में रहना पसंद करती है. आप भी बहुत देर तक हिलते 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 ऐसे नहीं रह सकते, अल्टीमेटली आप रुक जाएंगे. आप क्लास में पानी भर के रखिए, उसको हिला दीजिए, बकेट में पानी भर के रखिए, उसको हिला दीजिए, थोड़ी देर में वो शांत हो जाएगा. वो जो शांत हो जाना है, वो जो स्टिल हो जाना है, दैट इज इक्विलिब्रियम. एंड दिस इज अ नेचुरल टेंडेंसी ऑफ ऑल द materialistic things in this world, even non-materialistic things in the world, that they try to become still stable, they try to reach to an equilibrium. So is with knowledge. Hum jo seekhte hain, humko kisi ne kaha ki humko subah uthke brush karna chahiye, we accepted it. It means this knowledge ki ha subah uthke brush karna chahiye, ek equilibrium par pahunch gayi, humne usko maan liya. नॉलेज के साथ भी ऐसा ही होता है, पानी के साथ भी ऐसा ही होता है. लेकिन पानी में आप एक छोटा सा पत्थर मारिए, वो फिर से हिलने लगता है. इट रीचेस टू अनदर स्टेज ऑफ डिसइक्विलिब्रियम, फ्रॉम इक्विलिब्रियम टू डिसइक्विलिब्रियम. बट एज इट कैन नॉट स्टे इन द स्टेट ऑफ डिसइक्विलिब्रियम, इट विल ट्राई टू रीच अनदर इक्विलिब्रियम. सो पानी कुछ देर हिलेगा, उसके बाद से फिर से शांत हो जाएगा. इक्विलिब्रियम, देन डिसइक्विलिब्रियम, देन इक्विलिब्रियम. अभी जो पानी पहले था, अब पत्थर डालने के बाद में अब नया जो इक्विलिब्रियम है वो थोड़ा सा हायर गया होगा. पत्थर ने अपनी जगह बनाई होगी ना पानी में. ये जो नया वाला इक्विलिब्रियम और जो पुराना वाला इक्विलिब्रियम के बीच में जो गैप है, यही लर्निंग है प्याजे के हिसाब से. आपकी एस्टेब्लिश्ड नॉलेज, आपको पता है कि बिटकॉइन एक ऐसी करेंसी है जो विवादास्पद है, थोड़ा सा कंट्रोवर्शियल है. आपने उसको एक्सेप्ट कर रखा है, बट रिसेंटली यू केम टू नो दैट द रिचेस्ट पर्सन ऑफ द वर्ल्ड, नाउ सेकंड रिचेस्ट ऑफ द वर्ल्ड, टेस्ला वाला, इन्वेस्टेड इन बिटकॉइन. सडनली यू थॉट इफ इट इज इलीगल, देन व्हाई ही इज इन्वेस्टिंग इन सो ओपनली. सो योर एस्टेब्लिश्ड नॉलेज इज चैलेंज्ड, योर इक्विलिब्रियम इज डिस्टर्ब्ड. नाउ यू विल ट्राई टू, कैसा ऐसा क्यों हुआ, बिटकॉइन में कैसे इसने एस्टेब्लिश कर दिया. देन यू कम टू नो बिटकॉइन कुछ कंट्रीज में लीगल है, कुछ कंट्रीज में इलीगल है. यू आर ट्राइंग टू रीच टू अ न्यू इक्विलिब्रियम. अनदर एग्जांपल, अब इस बीच में आपने जो जाना कि बिटकॉइन सब जगह इलीगल नहीं है या बिटकॉइन सब जगह लीगल नहीं है, ये जो आपने जाना, ये जो लर्निंग, ये नए इक्विलिब्रियम पर जब आप पहुंचे, ये जो बीच में इंफॉर्मेशन भरी, ये लर्निंग है. नाउ टेक अनदर सिचुएशन. बचपन से आपको बताया गया कि ऊपर वाले ने लड़के लड़कियों को बराबर बनाया. ओके आपने कहा कि आपके पेरेंट्स ने, सबने बताया आपको कि लड़के लड़कियां बराबर है, ईश्वर ने कोई डिफरेंस नहीं किया है, सबको एक जैसी बुद्धि दी है, सब एक जैसे हैं. बट व्हेनेवर देयर इज अ पब्लिकेशन ऑफ 10th क्लास रिजल्ट्स, बोर्ड रिजल्ट्स, यू सी दैट ऑलवेज इन द टॉप मेरिट लिस्ट ऑफ बोर्ड एग्जामिनेशन, से CBSE बोर्ड एग्जामिनेशन, मैक्सिमम कैंडिडेट्स आर गर्ल्स. नाउ योर एस्टेब्लिश्ड नॉलेज विच वॉज एट equilibrium, which was at an equilibrium that all are equal, is disturbed. It challenged. एक पत्थर पड़ा कि अरे सब तो कहते हैं बराबर है, लेकिन लड़कियां हर बार टॉप करती हैं, तो कहीं ऐसा तो नहीं कि लड़कियां लड़कों से ज्यादा बेहतर होती हैं इंटेलिजेंस के टर्म में. Now your established knowledge is challenged. Your disequilibrium occurs and a question arises. And when you try to seek answer to this question in a scientific manner, you are actually conducting a research. The question which I pose, kya ladkiyan ladkon mein, is there any significant difference among boys and girls in terms of IQ? This is my research question. Jo meri established knowledge ke challenge hone ki wajah se nikla hai. And I am trying to fill this gap. I am trying to answer this question through my research. So I'm conducting a research.
This way, research starts and research questions are framed. You got the idea? Research yes, sir. Starts with research questions. The first thing which happens in research is research questions. Though sometimes it may be specific, sometimes it may be some overlapping question, not very clear, but it starts with some questions. And to them, we call them research questions. Okay. Now, while trying to answer this question, I want to verify it with the help of some empirical data. I will collect some information, some scientific data, and I will verify it. Before verifying it, I will try to find a tentative answer to this question. Research question, one additional thing I am just adding here, research questions lead to research objectives. My research question was, is there any significant difference among boys and girls in terms of IQ? This was my research question. And my research objective is to study the difference among boys and girls in terms of IQ. This is my research objective. When I put some tentative answers or solutions to this question before going ahead, that is my research hypothesis. यहाँ रिसर्च हाइपोथेसिस क्या बनाएंगे? मेरे पास प्रश्न उठा मेरे एस्टेब्लिश नॉलेज से चैलेंज करते हुए कि क्या लड़के लड़कियों में आईक्यू को लेकर कोई डिफरेंस होता है? इज देयर एनी सिग्निफिकेंट डिफरेंस अमंग बॉयज एंड गर्ल्स इन टर्म्स ऑफ आईक्यू? आई वांट टू गिव अ टेंटेटिव आंसर टू दिस क्वेश्चन. व्हाट वुड आई आंसर? व्हाट वुड यू आंसर टू दिस क्वेश्चन? एनी वन ऑफ यू? यस सर, इसका जो ये है कि देयर इज नो सिग्निफिकेंट डिफरेंस बिटवीन बॉयज एंड गर्ल्स आईक्यू. ओके, एक आंसर ये आया, देयर इज नो सिग्निफिकेंट डिफरेंस इन टर्म्स ऑफ अमंग बॉयज एंड गर्ल्स इन टर्म्स ऑफ आईक्यू. ओके, और कोई आंसर आ सकता है? जी, हमने नल हाइपोथेसिस का दिया. सुदेश, आप स्टूडेंट हैं, फैकल्टी हैं? सर, स्टूडेंट. ओके, किस सेमेस्टर में? फोर्थ में कम से कम होंगे. बच्चों की बात चल रही, मुझे तो सिंपल आंसर चाहिए इस क्वेश्चन का. ओके, एक आंसर आपने दिया कि साहब कोई अंतर नहीं होता. ओके, एनी मोर आंसर्स? आई एम नॉट सेइंग आई एम फ्रेमिंग अ हाइपोथेसिस, आई एम जस्ट सिंपली लुकिंग फॉर टेंटेटिव आंसर्स टू माय क्वेश्चन. माय क्वेश्चन इज देयर एनी सिग्निफिकेंट डिफरेंस अमंग बॉयज एंड गर्ल्स इन टर्म्स ऑफ आईक्यू? इसका एक आंसर आपने दिया, और कोई आंसर भी दीजिए. सोचिए बेटा, सोचिए, कोशिश करिए. अच्छा, मैं मदद करता हूं आपकी. एक आंसर ये भी तो हो सकता है कि देयर इज सिग्निफिकेंट डिफरेंस अमंग बॉयज एंड गर्ल्स इन टर्म्स ऑफ आई इन देयर इंटेलिजेंस लेवल. यस, देयर इज सिग्निफिकेंट डिफरेंस इन देयर इंटेलिजेंस लेवल. एक आंसर ये भी हो सकता है. गुड सोनाली. ओके, और एक आंसर हो सकता है, गर्ल्स आर बेटर देन बॉयज इन टर्म्स ऑफ आईक्यू. ये भी तो हो सकता है. ओके, तो तीन टेंटेटिव आंसर मुझको मिले मेरे क्वेश्चन के. अब इन तीन टेंटेटिव आंसर को जरा हम एग्जामिन करते हैं. एक आंसर जो शुरू में सुदेश ने दिया कि देर इज नो सिग्निफिकेंट डिफरेंस, देर इज नो डिफरेंस अमंग बॉयज एंड गर्ल्स. लुक, the moment we started, we already had an established knowledge that there is no difference among boys and girls. ये तो हमारे पास पहले से पता था. हमारी इस established knowledge को challenge किया हमारी board के results ने, और अब हमारी वो established knowledge challenge हुई है, तो answer जो मुझको पहले से पता था वो तो challenge हो चुका है. difference मिला है तभी तो मैंने research शुरू की है, अभी तो क्वेश्चन शुरू हुआ.
तो उसका आंसर नहीं वाला कैसे होगा? Are you getting my point? Sudesh, ये तो मुझे पहले से ही पता था कि दोनों में कोई अंतर नहीं होता, लेकिन मुझको कुछ एविडेंस ऐसे मिले जिनमें अंतर दिख रहा है, तो अब तो टेंटेटिव आंसर ये होगा कि सब अंतर होता है। Yes, sir, वो हम फिर जो हाइपोथेसिस की टाइप होती है, जैसे नल हाइपोथेसिस, मैंने जो आपको आंसर दिया वो नल हाइपोथेसिस की टाइप में दिया। नल तो हम बनाते नहीं रिसर्च में, नल हाइपोथेसिस नहीं बनाते। अब आप कहेंगे साहब हमको तो यही पढ़ाया गया है। ओके चलो, लेकिन इस बात से आप लोग अग्री कर रहे हैं बाकी लोग कि ये तीन टेंटेटिव, yes, तीन टेंटेटिव आंसर हो सकते हैं, या तो दोनों में अंतर होता है या दोनों में अंतर नहीं होता, या लड़कियां लड़कों से बेहतर होती हैं, चौथा एक आंसर भी हो सकता है लड़के लड़कियों से बेहतर हो सकते हैं, चौथा ये भी आंसर हो सकते हैं। ओके ये जो मेरे टेंटेटिव आंसर्स हैं, दीज आर टेंटेटिव सॉल्यूशंस टू द प्रॉब्लम, टेक्निकली वी कॉल देम हाइपोथेसिस। सुदेश वाज करेक्ट, टेक्निकली वी कॉल देम हाइपोथेसिस। हाइपोथेसिस व्हेन वी से there is significant difference among boys and girls in terms of IQ, it is an example of research hypothesis. Okay? Then Sudesh said there is no significant difference, that is an example of null hypothesis. When we gave a clear-cut direction, boys are better than girls or girls are better than boys, this we call directional hypothesis. Okay, but wait, I'm simply not telling the types or forms of hypothesis right now. I'm just classifying these answers into different types of hypothesis. So the tentative answer or tentative solution to my problem is my hypothesis. If it is an answer to my research problem, I call it research hypothesis. I'm repeating it again. The tentative answer or tentative solution to my problem is hypothesis. The tentative answer or tentative solution to my research question is research hypothesis. In any research, we frame research hypothesis. Isme koi confusion? In research, we frame research hypothesis. And now comes the crux point. Research hypothesis and null hypothesis are two different things. They are not same. Null hypothesis is not a type of research hypothesis. Null hypothesis is a totally different thing. So note it that in research we frame research hypothesis, not null hypothesis. We frame research hypothesis. And there are certain characteristics of a research hypothesis. When we say that research hypothesis, there are certain characteristics. My research hypothesis must fulfill those characteristics before I claim it as my research hypothesis. And those research hypothesis characteristics, I'm just taking an example or some characteristics from John W. Best book. You must be knowing that book, very popular book in research and education, Best and Kahn. Nowadays, Arvind Jha has also become a part of this book, which is a new edition, Indian author. Qualitative. Arvind Jha is there. Us book ke pehle chapter ko aap padhe, yes, J.W. Best. Sir, thank you, sir. Us book ka pehla chapter aap padhiye, bada important hai, bada interesting hai, fun pehla chapter. Us chapter ko agar aap padhe, to net ke examination mein kam se kam aapko 5-6 question milte hain, usi pehle chapter se, har baar. Must hai. उसमें पहले ही चैप्टर में हाइपोथेसिस का एक या डेढ़ पेज का कंटेंट है, बस, बड़ा इंटरेस्टिंग है, मैं उसी के बारे में सिर्फ बात करूंगा आपसे आज, उससे ज्यादा नहीं। उस एक डेढ़ पेज में शुरू ही वो करता है, रिसर्च हाइपोथेसिस इज एन अफर्मेटिव स्टेटमेंट, फर्स्ट कैरेक्टरिस्टिक ऑफ रिसर्च हाइपोथेसिस अकॉर्डिंग टू बेस्ट एंड कान, रिसर्च हाइपोथेसिस इज एन अफर्मेटिव स्टेटमेंट। Affirmative statement means when you remember, you recall the types of sentences which you have learned in your high school days. There are three types of statements or sentences: affirmative sentences, negative sentences, interrogative sentences. जिसमें आप question पूछते हैं,
Is he a king? Interrogative sentence. He is not a king. जहां not या no का term use करते हैं negative sentences. He is a king. An example of affirmative sentence. सकारात्मक कथन जिसको कहते हैं affirmative statement. The first characteristic of research hypothesis is, and mind it, every time I'm using term research hypothesis. The first characteristic of research hypothesis is that research hypothesis is an affirmative statement. It means if it ends with a question mark, it is not a research hypothesis. तो अगर कहीं आपको ये सुनने के लिए मिलता है या कोई आपसे पूछता है कि क्या रिसर्च हाइपोथेसिस क्वेश्चन फॉर्म में हो सकती है, द आंसर इज नो. क्वेश्चन फॉर्म में रिसर्च हाइपोथेसिस नहीं हो सकती. वैसे भी कॉमन सेंस की बात है, रिसर्च हाइपोथेसिस एक टेंटेटिव सॉल्यूशन है आपके क्वेश्चन का, एक टेंटेटिव आंसर है आपके क्वेश्चन का. सर सॉरी आपको मैं एक सेकंड के लिए वो रोक रहा था. ये जरूर क्लैरिफाई करिए कि क्योंकि कई बार क्या होता है कि जब हमारे ये एमएड और इनकी इवैल्यूएशन होती है ना, इनका वाइवा होता है जी, तो एक इनको जरूर क्वेश्चन लोग पूछते हैं कि रिसर्च क्वेश्चन और रिसर्च हाइपोथेसिस में क्या अंतर है. ओके. और तुमने या तो किसी ने दोनों लिखी होती हैं, किसी ने या खाली रिसर्च क्वेश्चन लिखे होते हैं तो हाइपोथेसिस नहीं लिखी होती, और किसी ने सिर्फ हाइपोथेसिस लिखी होती है तो क्वेश्चन नहीं लिखा होता. तो ये भी जरा थोड़ा सा क्लियर कर दीजिएगा कि क्वेश्चन और जो अभी आप इस पॉइंट पे आई थे, तो इसलिए सॉरी मैंने आपको रोक दिया. नहीं, अच्छा कि आपने बता दिया डॉक्टर. तो मैं अभी इसको तुरंत यहीं ऐड कर देता हूं. जी जी. एंड दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट स्टूडेंट्स, रिसर्च एज आई सेड, एवरी रिसर्च स्टार्ट्स विद रिसर्च क्वेश्चंस. तो रिसर्च क्वेश्चन हर रिसर्च का मैंडेटरी पार्ट है. विदाउट रिसर्च क्वेश्चंस कोई रिसर्च नहीं हो सकता. तो रिसर्च क्वेश्चन आपकी हर रिसर्च में होंगे. रिसर्च एज आई सेड, रिसर्च क्वेश्चंस लीड टू यू रिसर्च ऑब्जेक्टिव्स. क्वेश्चंस ब्रॉड होते हैं, ऑब्जेक्टिव्स स्पेसिफाइड होते हैं. एक रिसर्च क्वेश्चन कई सारे ऑब्जेक्टिव्स को लीड कर सकता है. एक रिसर्च क्वेश्चन के बदले में एक ऑब्जेक्टिव भी बन सकता है, एक से ज्यादा ऑब्जेक्टिव भी बन सकते हैं. लेकिन कई रिसर्च क्वेश्चन को मिलकर एक ऑब्जेक्टिव आंसर नहीं देगा. ओके, तो रिसर्च क्वेश्चन बनेंगे सबसे पहले, देन रिसर्च ऑब्जेक्टिव, उसके बाद आती है हाइपोथेसिस जो उन क्वेश्चंस का टेंटेटिव आंसर देती है. रिसर्च हाइपोथेसिस हर रिसर्च में हो इसकी कोई गारंटी नहीं. रिसर्च हाइपोथेसिस क्वांटिटेटिव रिसर्च का फिनोमिना है, का कैरेक्टरिस्टिक है, क्वालिटेटिव का नहीं है. क्वालिटेटिव और क्वांटिटेटिव का बेसिक डिफरेंस ही यही है. Uses of numerals difference नहीं है. Minor quantification difference नहीं करता. हम जो कहते हैं कि किसी में numerals use करते हैं, quantify कर रहे होते हैं तो quantitative is not like that. Best की किताब कोई quote करता हूँ, उसका qualitative research का आप लोग chapter पहला पढ़िए. शुरुआत ही इस बात से करता है कि using data is quantitative research and not using a data is qualitative research is a misconception. ऐसे इस type को line लिखता है साफ़ साफ़. The basic difference is, in quantitative research you follow a fixed path. Research questions, objectives, hypothesis, testing of hypothesis, rejection or not rejection of null hypothesis, and then decision making. Quantitative research. Qualitative research works on inductive analysis. It works on naturalistic inquiry. Inductive analysis means no fixed pattern of analysis. हाइपोथेसिस बनाएंगे, जांच करेंगे, लेवल पर टेस्ट करेंगे, रिजेक्ट एक्सेप्ट करेंगे और डिसीजन लेंगे. नो, व्हाटएवर सिचुएशंस वॉरंट, व्हाटएवर कंडीशंस वॉरंट, अकॉर्डिंगली यू डिसाइड हाउ टू एनालाइज योर डेटा. दैट इज इन क्वालिटेटिव रिसर्च. सो इट इज नॉट, एंड देर आर सम इन, इसलिए क्वालिटेटिव रिसर्च का नेचर एक्सप्लोरेटिव होता है. राइट. उनको एक्सप्लोरेटरी रिसर्च कहते हैं. एक्सप्लोरेटरी रिसर्च में आप एक्सप्लोर करने जा रहे हैं तो यू डोंट हैव अ टेंटेटिव सॉल्यूशन और टेंटेटिव आंसर, सो यू डोंट फ्रेम हाइपोथेसिस इन क्वालिटेटिव रिसर्च. सो ये डिपेंड करेगा. ऐसे ही कुछ सिर्फ आपकी नॉर्म सेटिंग के लिए कोई डिस्क्रिप्टिव रिसर्च है जिसमें सिर्फ आप एक नॉर्म सेट करना चाहते हैं, फाइंड आउट करना चाहते हैं नॉर्म क्या है, उसमें भी हाइपोथेसिस कुछ लोग कहते हैं बना लेना चाहिए, कुछ लोग कहते हैं नहीं बनाना चाहिए. बट द फैक्ट इज उसमें हाइपोथेसिस की कोई जरूरत नहीं है. क्या नॉर्म मिलेगा मैं पहले से, इफ आई वांट टू कंडक्ट अ नॉर्मेटिव सर्वे, व्हाट इज द एवरेज आईक्यू ऑफ 10th क्लास स्टूडेंट्स,
तो मैं कह दूं कि 100 होगा, 110 होगा, 105 होगा, कोई मतलब नहीं है सेंसिटिव फंक्शन का। तो उन नॉर्मेटिव सर्वे रिसर्च में भी हम हाइपोथेसिस अवॉइड करते हैं, तो इसलिए कुछ लोग बना लेते हैं लेकिन वो यूजलेस हाइपोथेसिस होती है काइंड ऑफ। इसलिए हाइपोथेसिस हर रिसर्च में होगी या नहीं होगी इसकी कोई गारंटी नहीं है, डिपेंड करेगा आपकी रिसर्च कौन सी। तो मैं शुरू कर फिर से एक बार समराइज करता हूँ, रिसर्च क्वेश्चन जरूर होंगे हर रिसर्च में, रिसर्च क्वेश्चंस के बाद ऑब्जेक्टिव्स होंगे आपकी रिसर्च में, फिर अगर जरूरत है तो हाइपोथेसिस होगी। फिर एक और कंफ्यूजन होता है और जो लोग पूछते हैं, जैसा डॉक्टर गुप्ता ने इंडिकेट किया, वाइवा में लोग जरूर पूछते हैं, कुछ लोग एजम्पशंस लिखते हैं और कुछ लोग ये भी कंफ्यूज करते हैं कि हाइपोथेसिस नहीं है तो एजम्पशंस बना लीजिए। इट्स अगेन अ मिसकंसेप्शन, एजम्पशंस आर नॉट सब्स्टिट्यूट ऑफ हाइपोथेसिस। ऐसा नहीं है कि हाइपोथेसिस नहीं है तो एजम्पशंस बना लिए, एजम्पशंस हर एजुकेशनल रिसर्च में कहीं ना कहीं एग्जिस्ट कर रही होती है। हमारी जो टेस्टिंग है, हमारा जो पैटर्न ऑफ रिसर्च है बिहेवियरल साइंसेज में, एजम्पशंस वहां होती ही होती है। तो एजम्पशंस आर टोटली डिफरेंट थिंग्स, हाइपोथेसिस से उनका होने ना होने से कुछ लेना देना नहीं है। तो एजम्पशंस सामान्यतः सब रिसर्च में होंगी, ओके। क्वांटिटेटिव में तो खासकर आती है जब आप मान के चलते हैं कि जो मैंने टूल बनाया वो वही नाप रहा है जिसको नापने के लिए बनाया गया है। एजम्पशन पर आप ये मान के चलते हैं, ये अज्यूम करके चलते हैं कि जो मैंने, जो व्यक्ति ने डेटा दिया है, रिस्पॉन्स जैसा रिस्पॉन्स दिया है टूल पर, वो उसने सच दिया है, उसने झूठ नहीं बोला है, उसने छिपाया नहीं है। ये एजम्पशन हम लेकर चलते हैं हमारी क्वांटिटेटिव रिसर्च में, बिहेवियरल साइंस रिसर्च में। एजम्पशंस वो फिनोमेना है जिनमें आप कुछ चीजों को टेस्ट नहीं करते, मान लेते हैं। टेस्ट करना चाहे तो कर सकते हैं लेकिन हम सामान्यतः करते नहीं क्योंकि हमारी रिसर्च का वो प्राइमरी पर्पज नहीं होता है और हम उनको एक्सेप्ट कर लेते हैं। जैसे मैं कोई एक्सपेरिमेंटेशन करना चाहता हूँ, मेथड ए और मेथड बी को कंपेयर करना चाहता हूँ स्टूडेंट्स के लिए, मेथड ए ज्यादा इफेक्टिव है, मेथड बी ज्यादा इफेक्टिव है, तो मैं मान लेता हूँ कि टीचर को रेपो एस्टेब्लिश करने में एक हफ्ता बहुत है। तो ये मेरी अजम्पशन है कि मैं एक हफ्ते पहले ऐसे ही बच्चों से रेपो एस्टेब्लिश करूंगा एंड देन आई विल एक्चुअली स्टार्ट यूजिंग माय मेथड ए एंड मेथड बी। तो मैंने मान लिया कि एक हफ्ते, मैंने एक हफ्ते में रेपो एस्टेब्लिश हो गई नहीं होगी इसकी मैंने टेस्टिंग नहीं की, मैंने अज्यूम कर दिया। तो ये अजम्पशन है, तो अजम्पशन रिसर्च में होती है सामान्यतः, उसका हाइपोथेसिस होने ना होने से कोई लेना देना नहीं, दे आर नॉट सब्स्टिट्यूट टू हाइपोथेसिस। कुछ लोग मिसकंसेप्शन ऐसा कहते हैं तो डोंट गेट कंफ्यूज विद दैट। इसके अलावा जब ये टर्म आई गए तो एक टर्म और होता है पोस्टुलेट्स। There are postulates in research. Postulates are the things which are, इनको हिंदी में बड़ा अच्छा टर्म है, स्वयं सिद्धि, जो स्वयं से सिद्ध होती हैं, जिनको आपको कोई ना अज्यूम करने की जरूरत है, वो दिख रही है सबको, ये सब दिन रात होते हैं, ये स्वयं सिद्ध है, सबको पता है कि दिन रात होते हैं, सूरज पूरब की ओर निकलता है, ये स्वयं सिद्ध है, आपको न सिद्ध करने की जरूरत ना अज्यूम करने की जरूरत है। दीज आर पॉस्टुलेट्स। सो पॉस्टुलेट्स, एजम्पशंस, हाइपोथेसिस, रिसर्च क्वेश्चंस, रिसर्च ऑब्जेक्टिव्स, ये अलग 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 चीजें हैं और इस तरीके से इस क्रम में चलते हैं। आई होप इट विल हेल्प डॉक्टर गुप्ता। यस सर, एक्सीलेंट, वेरी वेरी वेल एक्सप्लेन्ड। थैंक यू सर। इनफैक्ट मेरा एक क्वेश्चन और दिमाग में उठ गया आपकी ही इस डिस्कशन से, तो मुझे लगता है बच्चे शायद, हम कई बार हमारी इंटरेक्शन से ज्यादा सीखते हैं। तो जैसे कई बार हम स्टैटिस्टिक्स करते हैं, रिजल्ट एनालिसिस करते हैं, उस रिजल्ट एनालिसिस में कई बार ऐसा लगता है कि अरे ये तो हमने निकालने, हम निकले नहीं थे पर एक नया रिजल्ट हमें मिल गया, तो क्या वो सही रहता है कि हम उसको एक नया ऑब्जेक्टिव अपनी रिसर्च में ऐड करके, और मतलब इवन आफ्टर डेटा एनालिसिस कैन वी स्टिल गो बैक एंड यू नो मॉडिफाई आवर ऑब्जेक्टिव्स। एंड तो कई बार डिपार्टमेंट्स या बोर्ड ऑफ रिसर्च वाले या DRC वाले कहते हैं कि भाई एक बार टॉपिक आपका फिक्स हो गया और एक बार आपके ऑब्जेक्टिव सिनॉप्सिस में अप्रूव हो गए तो बाद में इस चीज को चेंज नहीं किया जा सकता। तो इस पे आई जस्ट वांटेड योर टेक ऑन इट बिकॉज यू नो आई फील दैट रिसर्च इज वेरी फ्लेक्सिबल, सो इफ वी आर फ्लेक्सिबल देन वी शुड हैव दैट यू नो एबिलिटी टू गो बैक, मॉडिफाई, चेंज इफ इट इज फॉर द बेटरमेंट ऑफ रिसर्च। Completely, I am completely, totally agree with you, Dr. Gupta. Research में last moment तक learning होती है। जी जी। और last moment की learning से अगर मैं कुछ बेहतर कर सकता हूँ तो मुझको करना ही चाहिए। ये bureaucratic mentality रही है university कुछ institutions की कि जो नहीं एक बार topic final हो गया, अगर उसमें grammatical mistake भी होगी तो वही चलेगा। एग्जाम्पल माई यूनिवर्सिटी, इन सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ साउथ, इन PhD ऑर्डिनेंस वी गिव दिस फ्लेक्सिबिलिटी
टू डिपार्टमेंटल रिसर्च डिग्री कमेटी, बच्चे का पूरी 3 साल रिसर्च हो गई पूरे, अब वो एक प्री सबमिशन वायवा देने जा रहा है जी। प्री सबमिशन वायवा में डीआरडीसी को लोगों को लगता है कि इस काम के हिसाब से जैसे तुमने कर लिया इसका टाइटल ये ज्यादा सूटेबल होगा, यू कैन चेंज टाइटल नाउ। राइट, हम टाइटल तक को बदलने की परमिशन डीआरडीसी को तब उस वक्त देते हैं जब प्री सबमिशन सेमिनार है। अगर लग रहा है कि काम हुआ इस डायरेक्शन में बढ़ता हुआ और एक अच्छा वर्क मिल गया है और अब ये इस टाइटल से ज्यादा बेहतर से रिप्रेजेंट होगा, व्हाई नॉट चेंज इट। डेफिनेटली डेफिनेटली, पर्पस इज कि जो काम हुआ है वो वर्थ अवार्डिंग पीएचडी है या नहीं, यही तो जांचना है। जी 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 बिल्कुल। तो यू आर ए ऑटोनोमस कॉलेज, यू आर एन ऑटोनोमस कॉलेज आई थिंक। जी जी, कीप दिस थिंग इन योर बोर्ड ऑफ स्टडीज एंड डेफिनेटली सर, डेफिनेटली। तभी मैंने ये क्वेश्चन पूछा था आपसे कि ऐसा कर सकते हैं या नहीं। इट मस्ट बी राइट, प्लीज गो अहेड। आई एम हैप्पी टू हियर दिस फ्रॉम यू। इतना ओपन माइंडेड होना ही वर्क करता है। जी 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 सर जी, थैंक यू सर। तो अभी हमने कहा कि हमने 3 टेंटेटिव आंसर हमको मिल रहे थे अपनी क्वेश्चन के कि क्या लड़के लड़कियों में कुछ अंतर है आईक्यू को लेके, और वी गॉट फॉर 3 टेंटेटिव आंसर्स जिसमें हमने उनको कहा कि जिसमें रिसर्च हाइपोथेसिस बना रहे थे, हमने कहा कि रिसर्च हाइपोथेसिस का पहला कैरेक्टरिस्टिक है कि इट मस्ट बी एन अफर्मेटिव स्टेटमेंट। सो इसका मतलब कि जो मैंने आंसर बनाया कि देयर इज नो सिग्निफिकेंट डिफरेंस अमंग बॉयज एंड गर्ल्स, दैट इज नॉट अ रिसर्च हाइपोथेसिस। सुदेश ने कहा भी था कि ये नल हाइपोथेसिस है। सो आई एम जस्ट सेइंग दैट देयर इज डिफरेंस इन नल हाइपोथेसिस एंड रिसर्च हाइपोथेसिस, दे आर टू डिफरेंट थिंग्स। व्हाट इज द डिफरेंस, आई विल कम टू दैट पॉइंट। बट रिसर्च हाइपोथेसिस मेरी वो है जो अफर्मेटिव होगी। तो अफर्मेटिव मैंने बनाया था, देयर इज सिग्निफिकेंट डिफरेंस अमंग बॉयज एंड गर्ल्स इन टर्म्स ऑफ आईक्यू, एक तो ये बनाया था लड़के लड़कियों में अंतर है। एक मैंने बनाया था लड़के लड़कियों से बेहतर है, एक मैंने बनाया था लड़कियां लड़कों से बेहतर है। तीनों ही अफर्मेटिव स्टेटमेंट है, तो मेरे पहले कैरेक्टरिस्टिक में तीनों फिट बैठे। ओके, इनफैक्ट ये तीनों ही रिसर्च हाइपोथेसिस। ओके, रिसर्च हाइपोथेसिस आर फर्दर क्लासिफाइड इंटू टू टाइप्स। रिसर्च हाइपोथेसिस, हाइपोथेसिस हम प्रोनाउंस सिंगुलर और प्लूरल को एक जैसा करते हैं। जब मैं एस आई एस लिखूंगा लास्ट में, हाइपोथेसिस एच वाई पी ओ टी एच ई एस आई एस इज सिंगुलर, जब मैं लास्ट में एस ई एस लिखूंगा इज प्लूरल, एच वाई पी ओ टी एच ई एस ई एस, ये वाला हाइपोथेसिस ये प्लूरल होता है। ओके, रिसर्च हाइपोथेसिस कैन बी क्लासिफाइड फर्दर इंटू टू टाइप्स। वन इज कॉल्ड नॉन डायरेक्शनल रिसर्च हाइपोथेसिस, another is called directional research hypothesis. Non-directional research hypothesis is a research hypothesis in which no clear-cut direction is given regarding the decision. Like when I said there is significant difference among boys and girls in terms of IQ, ye answer to hai, टेंटेटिव सॉल्यूशन है, अफर्मेटिव स्टेटमेंट है, लेकिन लड़के बेहतर हैं या लड़कियां बेहतर हैं ये डायरेक्शन इसमें नहीं मिल रही है। तो दिस इज एन एग्जांपल ऑफ नॉन डायरेक्शनल रिसर्च हाइपोथेसिस। ओके, वहीं दूसरी तरफ जो मैंने कहा कि गर्ल्स आर बेटर देन बॉयज इन टर्म्स ऑफ आईक्यू, हियर दिस इज अगेन एन अफर्मेटिव स्टेटमेंट, दिस इज अगेन अ टेंटेटिव सॉल्यूशन। So this is a research hypothesis, but this research hypothesis is giving me a direction. So this is called directional research hypothesis. Okay? So in research, we frame research hypothesis. Research hypothesis may be of two types. Yes, Aditya Sharma, you want to say something? नो सर, गलती से हो गया होगा, ये फर्स्ट सेमेस्टर वाले बच्चे आज फर्स्ट टाइम ऑनलाइन मीटिंग अटेंड कर रहे हैं। कोई नहीं, कोई नहीं, एंड्रेज किया था। ओके, तो अभी तक इतनी बात हमने कही कि रिसर्च में रिसर्च हाइपोथेसिस बनाएंगे, वो दो तरीके से बन सकती है, या तो डायरेक्शनल या नॉन डायरेक्शनल। लेकिन डायरेक्शनल बनाएंगे या नॉन डायरेक्शनल, ये भी ये कौन डिसाइड करेगा, मैं क्या बनाऊं, लड़के लड़कियों से बेहतर होते हैं या लड़कियां लड़कों से बेहतर होती हैं, या दोनों में कोई अंतर नहीं होता,
या दोनों में अंतर होता, दोनों में कोई अंतर नहीं होता, ये तो हम रिजेक्ट कर चुके, ये तो नल हाइपोथेसिस के बारे में बाद में आएंगे, हम बनाएंगे अफर्मेटिव स्टेटमेंट वाली। सो देयर इज अ सिग्निफिकेंट डिफरेंस अमंग बॉयज एंड गर्ल्स इन टर्म्स ऑफ आईक्यू, ये बनाऊं या गर्ल्स आर बेटर देन बॉयज इन टर्म्स ऑफ आईक्यू, ये बनाऊं, मैं नॉन डायरेक्शनल बनाऊं या डायरेक्शनल बनाऊं। इसके लिए लेट अस सी द सेकंड कैरेक्टरिस्टिक। द सेकंड कैरेक्टरिस्टिक ऑफ रिसर्च हाइपोथेसिस, और ये मैं बेस्ट की किताब को उसी चैप्टर को, पहले चैप्टर को कोट कर रहा हूं, रिसर्च हाइपोथेसिस इज एन एकेडमिक गेस नॉट अ वाइल्ड हंच, इज एन एकेडमिक गेस, अकादमिक अनुमान, नॉट अ वाइल्ड हंच, तुक्का नहीं है ऐसे कुछ भी। हाइपोथेसिस ऐसे नहीं बनती कि मुझे कुछ भी लगे बना दूंगा, टेस्ट कर लेंगे, गलत हो जाएगी तो रिजेक्ट कर देंगे, इट्स नॉट लाइक दैट, कुछ भी नहीं बनती हाइपोथेसिस। इनफैक्ट पूरी रिसर्च में रिसर्चर के पास कुछ भी करने की परमिशन कहीं नहीं होती, एवरीथिंग इन रिसर्च इज बेस्ड ऑन सम एकेडमिक लर्निंग, बेस्ड ऑन सम बैकग्राउंड, बेस्ड ऑन सम जस्टिफिकेशन। फॉर एग्जाम्पल, इफ आई यूज दिस सैम्पलिंग टेक्निक, व्हाई आई एम यूजिंग दिस सैम्पलिंग टेक्निक नॉट अदर्स, आई नीड अ रैशनल। Why I am taking this research? I need a rational. इसलिए आप chapter 1 में लिखते हैं rational of the study या need of the study. Why I am delimiting this way? I need a rational. Why I am using this type of research? I need a rational. If I am going to conduct an experimentation, for how many days I am going to conduct an experimentation? I need a rational. 10 दिन पढ़ाऊंगा, 15 दिन पढ़ाऊंगा, 50 दिन पढ़ाऊंगा, 1 साल पढ़ाऊंगा, I need a rational. Why I am taking this much sample? I need a rational. Why I'm using this statistics only? I need a rational. Why I'm framing this hypothesis? I need a rational. मैं hypothesis directional बनाऊं या non-directional बनाऊं अपनी research hypothesis? I need some rational. मुझको कोई कारण चाहिए उसके लिए. And this rational, this logic comes from your review of related literature. Do you ever wonder, fourth semester students particularly, do you ever wonder why do you write chapter 2? What is the use of that chapter 2? Simply कहीं से उतारो, कॉपी करो, यहाँ लिख दो, 50 स्टडीज हो जाए सर क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में, हो जाएंगी, बहुत होंगी क्या? एंड देन वी आस्क आवर टीचर्स, मैडम सर कितने पेजेस भर जाने चाहिए चैप्टर 2 में, कितनी स्टडीज लिख जानी चाहिए? चैप्टर 2 इज वेरी इंपॉर्टेंट, मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर इन द रिसर्च, बिकॉज इन योर रिसर्च यू एक्चुअली रिव्यू योर रिलेटेड लिटरेचर ट्वाइस। The first review is unplanned, not systematic, unsystematic. And you do it while searching, when you encounter your research problem. वो जो शुरू में हुआ ना, आप अखबार देख रहे थे, आपने बच्चों को सुन रखा है कि सब बराबर है, फिर अखबार में आपने देखा, you are actually conducting a review. जब आप randomly कोई research article पढ़ रहे हैं, कोई journal पढ़ रहे हैं, कोई किताबें पढ़ रहे हैं, लोगों से कुछ देख रहे हैं, अपने आसपास कुछ चल रहा है, ये सारा जो review है, जहां से वो क्वेश्चन क्रिएट होता है कि मुझे इस डायरेक्शन में रिसर्च करनी चाहिए, एक तो वो रिव्यू है, ओके? और दूसरी बार जब आप वो अपने रिसर्च क्वेश्चन को स्पेसिफाई कर लेते हैं, अपने ऑब्जेक्टिव्स को स्पेसिफाई कर लेते हैं, देन टू गो अहेड कि मैं इन क्वेश्चंस का आंसर्स कैसे ढूंढूं, मेरी रिसर्च का टाइप क्या हो, मेरी हाइपोथेसिस क्या हो, मेरी सैंपलिंग क्या हो, मेरी एनालिसिस की मेथोडोलॉजी क्या हो, मेरा स्टैटिस्टिक्स में कौन सा यूज करूं, इस रिसर्च में आगे कैसे बढ़ूं, ये सब प्रश्नों के उत्तर तलाशने के लिए आप दूसरी बार रिव्यू करते हैं, जो सिस्टमेटिक रिव्यू होता है, जो स्पेशली फोकस्ड होता है आपकी रिसर्च क्वेश्चन से रिलेटेड स्टडीज पर। पहला रिव्यू वैरायटी ऑफ स्टडीज का हो सकता है, सेकेंड रिव्यू जो होगा वो डेडिकेटेडली आपके टॉपिक से रिलेटेड स्टडीज का होता है, और ये वही रिव्यू है जिसको आप सेकंड चैप्टर में लिखते हैं। ये आप ये जानने की कोशिश करते हैं कि पीछे की जो अभी तक इस बारे में लोगों ने काम किया है वो क्या डायरेक्शन दे रहे हैं, इज एम आई गेटिंग अ क्लियर कट डायरेक्शन टू फ्रेम डायरेक्शनल हाइपोथेसिस, देन आई विल फ्रेम डायरेक्शनल हाइपोथेसिस, और एम आई गेटिंग I am not getting a clear cut direction, then I will frame non-directional hypothesis. Which methodology people have used for this to answer such kind of questions? Whether this methodology will suit my question as well,
or should I change my methodology to answer this question? ये सारे आंसर आपको रिव्यू से मिलते हैं. उसी रिव्यू से आपको पता चलता है कि आपको अपनी हाइपोथेसिस डायरेक्शनल बनानी चाहिए या नॉन डायरेक्शनल बनानी चाहिए. अभी इस स्टेज पर, एमएड की स्टेज पर, मैं आपको दो शॉर्टकट बताता हूं. हालांकि शॉर्टकट नहीं है वो, लेकिन डिसीजन आप कैसे लेंगे अपने हाइपोथेसिस के बारे में. पहली बात, एक बहुत एजुकेशनल रिसर्च के केस में बड़े लिमिटेड, बड़े सिलेक्टेड स्टडीज हैं जिनमें हम डायरेक्शनल हाइपोथेसिस बनाते हैं. जैसे I am conducting a study which is intended to reduce or enhance something. जैसे मैंने कहा कि योग करने से एंजाइटी घटती है. योग reduces anxiety. My research question was whether योग reduces anxiety. I made an hypothesis, योग reduces anxiety. It is an example of directional research. अगर इसमें नॉन डायरेक्शनल बनाता मैं, योग अफेक्ट्स एंजाइटी, ये नॉन डायरेक्शनल बनती. अफेक्ट्स में दोनों चीजें हो सकती हैं, बट बढ़ भी सकता है, घट भी सकता है. बट व्हेन आई सेड योग रिड्यूसेस एंजाइटी, इट्स अ डायरेक्शनल रिसर्च हाइपोथेसिस. इन दिस केस आई विल फ्रेम अ रिसर्च डायरेक्शनल रिसर्च हाइपोथेसिस. ऐसे आप टी टेस्ट जब पढ़ते होंगे स्टैटिस्टिक्स में, फोर्थ सेमेस्टर वाले, सेकंड फर्स्ट वाले अभी परेशान ना हो, उनके सामने आएगा. टी टेस्ट जब आप पढ़ते हैं तो टी के बहुत सारे टाइप आप वो पढ़ते हैं ना, अनकोरिलेटेड ग्रुप, कोरिलेटेड ग्रुप, स्मॉल ग्रुप, लार्ज ग्रुप, ऐसे करके पढ़ते हैं. उसमें एक आप पढ़ते हैं सिंगल ग्रुप प्री टेस्ट पोस्ट टेस्ट डिजाइन. टी का एक स्पेशल फॉर्मूला उसके लिए लगता है स्टैंडर्ड एरर ऑफ डिफरेंस निकालने के लिए. तो सिंगल ग्रुप प्री टेस्ट पोस्ट टेस्ट डिजाइन, वो यही एग्जाम्पल जो मैंने अभी कहा, योग रिड्यूसेस एंजाइटी. इसमें मैं क्या करूंगा, एक ग्रुप ऑफ स्टूडेंट्स लूंगा, उनकी एंजाइटी नापूंगा प्री टेस्ट, फिर उनको 2-3 महीने योग कराऊंगा एक्सपेरिमेंटेशन, फिर उनकी एंजाइटी नापूंगा पोस्ट टेस्ट. दिस इज सिंगल ग्रुप प्री टेस्ट पोस्ट टेस्ट डिजाइन. इन दिस केस आई विल फ्रेम डायरेक्शनल हाइपोथेसिस. ड्रिलिंग इन मैथमेटिक्स हेल्प्स इन एनहांसिंग अचीवमेंट इन मैथमेटिक्स. तो मैं बच्चों को रोज 2 घंटे प्रैक्टिस कराऊंगा सवाल कराने की, फिर उनका अचीवमेंट नापूंगा, डायरेक्शनल हाइपोथेसिस बनेगी. ड्रिलिंग ऑफ स्पीकिंग प्रैक्टिस, practicing speaking English helps in better pronunciation. Directional hypothesis बनेगी. कुछ बड़े selected situations हैं educational research में जहां directional hypothesis बनाते हैं. Otherwise, in most of the cases, we frame non-directional hypothesis. इसका एक और भी point है जो मैं आगे आपसे explain करूंगा last में को पहुंच के, अगर संभव होगा तो, या किसी और दिन हम बात करेंगे उसके बारे में. जब हम डायरेक्शनल और नॉन डायरेक्शनल हाइपोथेसिस के डिसीजन पर आते हैं रिसर्च हाइपोथेसिस में, मैं कौन सी हाइपोथेसिस बना रहा हूं अपनी रिसर्च में, डायरेक्शनल या नॉन डायरेक्शनल, ये मेरे टाइप 1 टाइप 2 एरर को डिसाइड करता है. फ्रेमिंग ऑफ माय रिसर्च हाइपोथेसिस वेदर डायरेक्शनल और नॉन डायरेक्शनल विल एंश्योर. अगर मुझको नॉन डायरेक्शनल, अभी फोर्थ सेमेस्टर वाले थोड़ा डिटेल में समझेंगे, फर्स्ट वाले से इस स्टेटमेंट को याद रखिए. If I frame directional hypothesis in frame of in place of non-directional hypothesis, I am committing type 1 error. And if I frame non-directional hypothesis in place of directional hypothesis, I am committing type 2 error. किसी ना किसी केस में कोई एरर तो हो रही होगी. Right. मेरे केस में टाइप 1 ज्यादा डेंजरस है या टाइप 2 ज्यादा डेंजरस है, अकॉर्डिंगली आई डिसाइड विच एरर इज मोर डेंजरस इन माय रिसर्च. इट मींस अनदर टाइप ऑफ एरर आई कैन टॉलरेट मोर. इफ टाइप 1 इज मोर डेंजरस इन माय रिसर्च, आई कैन टॉलरेट टाइप 2. टाइप 1 और टाइप 2 बिल्कुल इन्वर्सली चलते हैं दूसरे के. एक घटेगा तो दूसरा बढ़ेगा ही बढ़ेगा, दोनों में से एक तो बढ़ेगा ही, दो एक को घटाएंगे तो मैं वो वाली घटाऊं जो मेरे केस में ज्यादा डेंजरस है. और हम उस रिसर्च के कॉन्सिक्वेंसेस से डिसाइड करते हैं, वो मैं सिखाऊंगा आपको धीरे से कि कैसे हम डिसाइड करते हैं टाइप 1 मेरे में ज्यादा खतरनाक है, टाइप 2 ज्यादा खतरनाक है. आप गूगल पर सर्च करिए, तो गूगल पर एक कभी सेशन के बाद में सर्च करके देखिएगा विच एरर इज मोर डेंजरस, टाइप 1 और टाइप 2, यू विल गेट आंसर टाइप 1. आई पर्सनली डोंट अग्री टू दिस आंसर. यही गूगल से इस आंसर पर मैं अग्री नहीं करता हूँ. Yes, it is contextual always.
And I will give you another example in which type 2 is more dangerous. Actually, it depends. Yeah. That's true in most of the cases, type 1 becomes more dangerous. But when we have to compare whether type 1 or type 2, we have to look into specific context. Meri research mein kaun si dangerous hai, ye mujhko decide. Accordingly, we tolerate. ये भी है, यही एक चीज और मैं ऐड कर देता हूँ, बाद में उसका एक्सप्लेन करेंगे. किस लेवल पर मैं अपनी हाइपोथेसिस टेस्ट करूंगा, 0.01 पर या 0.05 पर, ये भी टाइप 1 टाइप 2 को डिसाइड करता है. मेरी रॉन्ग सैंपलिंग, बायस सैंपलिंग भी टाइप 1 टाइप 2 को लीड करती है. तो मेरी रिसर्च के केस में कौन सी वाली एरर कम डेंजरस है उसको मैं टॉलरेट करूंगा, अकॉर्डिंगली वी डिसाइड. But as a thumb rule for education students, particularly MEd or MA education students, you note this, that whenever there is a specific condition like this, enhancing or reducing something or single group pretest post-test design, only then in some selected situations we frame directional hypothesis, otherwise we frame non-directional hypothesis. Or non-directional banane se hum type 1 bacha bhi rahe hote hain, jo ki commonly zyada dangerous mani jati hai. To दोनों ही सिचुएशंस में, इसलिए हम कॉमनली नॉन डायरेक्शनल बना रहे होते हैं जब तक बहुत स्पेसिफाइड ना हो. लेकिन अगर स्पेसिफाइड है और मुझको डायरेक्शनल बनानी है और मैंने नॉन डायरेक्शनल बना ली तो मैं टाइप 2 एरर कर दूंगा. तो एरर करना अच्छी बात नहीं है, इसलिए आई डिसाइड ऑन द बेसिस ऑफ माय रिव्यू ऑफ रिलेटेड लिटरेचर दैट व्हिच हाइपोथेसिस शुड आई गो अहेड फॉर, डायरेक्शनल बनाऊं या नॉन डायरेक्शनल बनाऊं. ओके, तो वापस आइए जरा सा, ये थोड़ा हैवी हो गया होगा बच्चों के लिए. मैं वापस आता हूं, अभी तक हमने ये बात की कि रिसर्च में हम रिसर्च हाइपोथेसिस बनाते हैं जो टेंटेटिव सॉल्यूशन होता है प्रॉब्लम का. रिसर्च हाइपोथेसिस एक अफर्मेटिव स्टेटमेंट होता है. रिसर्च हाइपोथेसिस एक एकेडमिक गेस होता है, वो बेस ऑन द बेसिस ऑफ रिव्यू ऑफ रिलेटेड लिटरेचर बनाई जाती है. इट कैन बी फ्रेम्ड इन टू वेज, ईदर डायरेक्शनल और नॉन डायरेक्शनल, डिपेंडिंग अपॉन माई रिव्यू ऑफ रिलेटेड लिटरेचर. मेरी कंडीशन क्या कह रही है रिसर्च, उसके बेसिस पर मैं या डायरेक्शनल बनाऊंगा या नॉन डायरेक्शनल. जब मैंने अपनी रिसर्च हाइपोथेसिस बना ली, अब नेक्स्ट स्टेप होता है रिसर्च में इसको टेस्ट करने का. अब मैं जांचूंगा ना कि जो मैंने बनाया, मान लीजिए मैंने रिसर्च हाइपोथेसिस बना ली, देयर इज सिग्निफिकेंट डिफरेंस अमंग बॉयज एंड गर्ल्स इन टर्म्स ऑफ आईक्यू, लड़के लड़कियों में आईक्यू को लेकर अंतर होता है. ये मैंने टेंटेटिव सॉल्यूशन बना लिया, लेकिन इस टेंटेटिव सॉल्यूशन को मैं वेरीफाई तो करूंगा. मैं डेटा कलेक्ट करके लड़कों से सैंपल लूंगा आईक्यू का, लड़कियों से सैंपल लूंगा आईक्यू का, और दोनों को कंपेयर करके देखूंगा कि मेरी बात सही है या गलत है. तो मैं अपनी हाइपोथेसिस की जांच करूंगा, और हाइपोथेसिस की जांच करने के लिए हम स्टैटिस्टिक्स यूज करते हैं. कॉमनली टी टेस्ट आप लोग बहुत यूज करते हैं, टी टेस्ट और बहुत सारी चीजें हैं, पैरामीट्रिक नॉन पैरामीट्रिक, अलग दुनिया है पूरी. लेकिन यहां एक प्रॉब्लम खड़ी होती है हाइपोथेसिस टेस्टिंग में. अब फोर्थ सेमेस्टर वाले बच्चे जरा मुझे आंसर दें, आप हाइपोथेसिस टेस्टिंग के लिए कौन सी स्टैटिस्टिक्स यूज करते हो, कोई भी नाम बताइए. सपना इज आंसरिंग. सपना इज फ्रॉम फर्स्ट सेमेस्टर सर, शी इज फ्रॉम फर्स्ट सेमेस्टर. ओके, केतकी, दिव्या राजपूत, यस सर. टी टेस्ट, एनोवा, कोरिलेशन, टेस्ट, एनोवा, कोरिलेशन, काइस्कर, ये सब आप यूज करते हैं. ओके, टी टेस्ट में आप क्या करते हैं, मैं जरा क्विकली रिव्यू करता हूं, आप मुझे यस नो करते जाइएगा. आप डेटा कलेक्ट करते हैं, उनका मीन निकालते हैं, बॉयज का मीन निकालेंगे, गर्ल्स का मीन निकालेंगे, उसको उनका एसडी निकालेंगे, टी के फॉर्मूले में रखेंगे, और फिर आप एक टी कैलकुलेटेड वैल्यू निकालते हैं. यही करते हैं सुदेश? यस सर. आप उस टी कैलकुलेटेड वैल्यू को टी टेबुलेटेड वैल्यू से कंपेयर करते हैं, यही करते हैं ना, टेबल में वैल्यू देखते हैं सिग्निफिकेंट आई या नॉन सिग्निफिकेंट. ओके, थैंक यू शिखा, यही करते हैं ना. अगर मेरी टी की वैल्यू जो मैंने कैलकुलेट की है अगर वो टेबल वैल्यू के बराबर या उससे ज्यादा आ गई तो हम क्या करते हैं, अगर बड़ी हो तो फिर सिग्निफिकेंट डिफरेंस होता है. तो हाइपोथेसिस का क्या डिसीजन करते हैं, सिग्निफिकेंट डिफरेंस होता है. हाँ.
अगर टी की वैल्यू टेबल की वैल्यू से छोटी हो तो फिर नॉट सिग्निफिकेंट होता है, अगर बड़ी हो तो फिर सिग्निफिकेंट होता है। हाँ बिल्कुल, तो हाइपोथेसिस का क्या डिसीजन लेते हैं? अगर बड़ी हुई वैल्यू तो कहते हैं हाइपोथेसिस नल हाइपोथेसिस इज रिजेक्टेड। रिजेक्टेड होता है जहां एक्सेप्टेड होता है, एक्सेप्टेड होता है। ओके, और जहां कम होती है वहां नॉट रिजेक्टेड होता है। एक्सेप्टेड टर्म यूज नहीं करते हम, मैं आऊंगा उस बारे में भी, एक्सेप्टेड टर्म यूज नहीं होता है, नॉट रिजेक्टेड होता है, रिजेक्टेड और नॉट रिजेक्टेड। ओके, आप कह सकते हैं इंग्लिश पॉइंट ऑफ व्यू से के साथ दोनों में अंतर क्या है, रिजेक्टेड नॉट रिजेक्टेड और एक्सेप्टेड में, दोनों में स्टैटिस्टिकली डिफरेंस होता है, और डिफरेंस होता है। ये डिफरेंस मुझे भी नहीं पता था कि एक्सेप्टेड नहीं बोलते, मैं तो हमेशा यूज करता हूँ एक्सेप्टेड। कोई नहीं सर, इंडिया में हम कॉमनली बहुत यूज करते हैं इसको, मैंने अपनी पीएचडी के थीसिस में लिखा हुआ है, उसके बाद सीखा मैंने, लेकिन मैं आपको समझा रहा हूं। मतलब रिजेक्टेड बोलते हैं या नॉट रिजेक्टेड? यस, एक्चुअली नल हाइपोथेसिस बनाई ही जाती है रिजेक्ट करने के लिए। हाँ हाँ, वो तो समझ गया मैं, तो या तो हम उसको रिजेक्ट करेंगे या रिजेक्ट करने में फेल होंगे। इनफैक्ट मैं एक और चीज स्टूडेंट्स को कहता हूँ कि वो जब ये भी कई बार मिसनोमर हो जाता है कि सिग्निफिकेंट या नॉट सिग्निफिकेंट होता है, तो कई लोग कहते हैं इनसिग्निफिकेंट, तो वो इनसिग्निफिकेंट गलत होता है, नॉट सिग्निफिकेंट या सिग्निफिकेंट ही होता है। बिल्कुल बिल्कुल, दैट्स ट्रू। चलो, ये भी नई चीज पता लग गई आज हमें। तो लेकिन सुदेश, जो भी आप बता रहे थे उसमें महत्वपूर्ण ये है कि आपने जो डिसीजन लिया वो लिया नल हाइपोथेसिस के बारे में, आप नल हाइपोथेसिस को रिजेक्ट कर रहे हैं या रिजेक्ट नहीं कर रहे हैं। यही काम आप करते हैं काई स्क्वायर में भी, आप या तो रिजेक्ट करेंगे या रिजेक्ट नहीं करेंगे नल हाइपोथेसिस को। कहना मैं ये चाह रहा हूं कि जितनी भी स्टैटिस्टिक्स है आपके पास वो सारी की सारी नल हाइपोथेसिस को टेस्ट करने के लिए बनी है, वो रिसर्च हाइपोथेसिस को टेस्ट नहीं कर रही है, वो सब नल को टेस्ट कर रही है। ये प्रश्न मैंने इसलिए उठाया है कि आपने रिसर्च क्वेश्चंस बनाए, रिसर्च ऑब्जेक्टिव्स बनाए, रिसर्च हाइपोथेसिस बनाई, अब रिसर्च हाइपोथेसिस की जांच करनी है, तो बीच में नल हाइपोथेसिस कहां से आ गई? अब इस बात के हम नल हाइपोथेसिस क्यों बनाते हैं रिसर्च हाइपोथेसिस बनाने के बावजूद भी, इसके दो आंसर्स मैं आपको देता हूं। एक आंसर जो इसका एक्चुअल आंसर है, एक दूसरा आंसर जो लेमेन अंडरस्टैंडिंग के लिए हम दे देते हैं बच्चों को समझने के लिए। तो पहले मैं बच्चों वाला आंसर देता हूं, फिर उसका रियल आंसर पर आऊंगा। जो मैंने बच्चों वाला आंसर यही है जो मैंने कहा कि आपके पास आप जो जांच करेंगे अपनी हाइपोथेसिस की, द वे यू विल टेस्ट योर रिसर्च हाइपोथेसिस, you need some statistics for that, and your all statistical tools like t-test, f-test, chi-square, they all test null hypothesis, not your research hypothesis. They are developed, they have been developed to test null hypothesis. वो निर्णय देते हैं आपको null hypothesis के बारे में, ना कि research hypothesis के बारे में। तो मजबूरी में आपको null hypothesis बनानी पड़ती है। And what do? You put your research hypothesis as an alternative to your null hypothesis. You test null hypothesis. अब इस लाइन को ध्यान से सुनना सारे के सारे। You put your research hypothesis as an alternative of null hypothesis, and you test your null hypothesis. And on the basis of testing of your null hypothesis, you take decision about your research hypothesis. ये बड़ा कटवट कटवट हो गया है बहुत सारा, इसलिए मैं जरा फिर से कहूंगा इस बात को, ध्यान से सुनना। मैंने बनाई रिसर्च हाइपोथेसिस, देयर इज सिग्निफिकेंट डिफरेंस अमंग बॉयज एंड गर्ल्स इन टर्म्स ऑफ आईक्यू, इसमें छुपा हुआ है, इतना बोलूंगा, देयर इज डिफरेंस अमंग बॉयज एंड गर्ल्स, ये मेरी रिसर्च हाइपोथेसिस बनी। लेकिन इस हाइपोथेसिस को टेस्ट करने का कोई टूल मेरे पास है नहीं। टूल है, टूल से मेरा मतलब है टी टेस्ट, एफ टेस्ट जो आप बोलते हैं, टूल है मेरे पास नल हाइपोथेसिस को टेस्ट करने। तो मुझे जांच करनी है लड़के और लड़कियों में अंतर होता है, तो अगर लड़के और लड़कियों में अंतर नहीं होता है इस बात को मैं जांच लूं, तो अंतर होता है इसकी भी जांच हो जाएगी नहीं हो जाएगी? ये बिल्कुल ऐसे है जैसे किसी आदमी पर चार्ज लगा कि उसने मर्डर किया है, अगर वो आदमी ये सिद्ध कर दे कि वो तो उस दिन वहां था ही नहीं, कहीं और था, तो मर्डर के चार्ज से ऑटोमेटिकली फ्री हो गया नहीं हो गया? यस सर, यस सर, यस सर। बिल्कुल उसी तरीके से हम मान लीजिए एक है एक्स पागल है, एक्स पागल नहीं है, एक्स पागल नहीं है, अगर आप इसकी जांच कर लें तो एक्स पागल है इसकी जांच हो जाएगी नहीं हो जाएगी?
सर हो जाएगी। यस सर। लड़के लड़कियों में अंतर है, लड़के लड़कियों में अंतर नहीं है। अगर लड़के लड़कियों में अंतर नहीं है इसकी आप जांच कर लें, तो लड़के लड़कियों में अंतर है इसकी भी जांच हो जाएगी, नहीं हो जाएगी? यस सर। लड़के लड़कियों में अंतर है ये आपकी रिसर्च हाइपोथेसिस है, लड़के लड़कियों में अंतर नहीं है ये आपकी नल हाइपोथेसिस है। नल हाइपोथेसिस की आप जांच करने के लिए टूल है, तो नल की जांच कर लीजिए, निर्णय हो जाएगा रिसर्च के बारे में। तो हम क्या करते हैं, रिसर्च हाइपोथेसिस को नल हाइपोथेसिस के अल्टरनेटिव में रखते हैं, तो दोनों में से कोई एक बात सत्य होगी। भाई लड़के लड़कियों में अंतर है या लड़के लड़कियों में अंतर नहीं है, दोनों में से कोई एक ही बात तो सत्य होगी। यस सर। तो अगर मैंने वैल्यू मुझे सिग्निफिकेंट मिली और मैंने जांच लिया कि लड़के लड़कियों में अंतर नहीं है, गलत बात है, ये रॉन्ग है, तो पता चल गया इसका मतलब दोनों में अंतर है। बोलू उस लाइन को, मैंने मेरी हाइपोथेसिस है, रिसर्च हाइपोथेसिस लड़के लड़कियों में अंतर है, नल हाइपोथेसिस बनाई लड़के लड़कियों में अंतर नहीं है, और मैंने टी की मदद से जांच लिया और टी सिग्निफिकेंट आ गया, तो लड़के लड़कियों में अंतर नहीं है को रिजेक्ट कर दिया। जब इसको रिजेक्ट कर दिया इसका मतलब क्या हुआ, लड़के लड़कियों में अंतर है, लड़के लड़कियों में अंतर है। यस, तो मैंने उसको अपनी रिसर्च हाइपोथेसिस को एक्सेप्ट कर लिया। थैंक यू सर। ये हम लड़के लड़कियों में अंतर नहीं है नल हाइपोथेसिस को जांच कर रहे हैं, और जांच हो जा रही है हमारी रिसर्च हाइपोथेसिस की। एक्चुअली हमने अपनी रिसर्च हाइपोथेसिस को नल हाइपोथेसिस के अल्टरनेटिव में रख दिया, या तो ये सही होगा या ये सही होगा। एंड व्हेन वी पुट आवर रिसर्च हाइपोथेसिस एज एन अल्टरनेटिव टू नल हाइपोथेसिस, वी कॉल इट अल्टरनेटिव हाइपोथेसिस। Right. Alternative hypothesis is not a new hypothesis. It is a research hypothesis, then kept as an alternative to my null hypothesis. And I keep it as an alternative to my null hypothesis because I cannot test it directly. Right. My testing tools are to test null hypothesis. So I cannot test it directly. I test it indirectly with the help of null hypothesis. That's why we frame null hypothesis. Ye hua bachchon wala answer. अब इसका थ्योरी रीजन क्या है, मैं एक नाम आपको रेफर करता हूं, उसको जरूर जरूर पढ़िएगा बच्चे आप लोग, पॉपर, कार्ल पॉपर। पॉपर हमारी एजुकेशनल रिसर्च लिटरेचर से पता नहीं गायब नाम है, वो बड़ा कंट्रीब्यूशन है अदरवाइज सोशल साइंस साइंटिफिक रिसर्चेज में। पॉपर का एक कॉन्सेप्ट है फॉल्सिफिकेशन, उसके डिबेट भी है बड़ी इंटरेस्टिंग, कॉपर की किसी के साथ डिबेट है फॉल्सिफिकेशन को लेके। तो फॉल्सिफिकेशन का जो कॉन्सेप्ट है कॉपर का, वो बेस है नल हाइपोथेसिस टेस्टिंग का थ्योरेटिकली। वो बहुत पतली सी किताब है लाल से रंग की, कॉपर की। दो कॉन्सेप्ट हैं, डॉक्टर राणा हैं यहाँ पर, डॉक्टर गुप्ता भी हैं, आप लोग अपनी कॉपर को भी जरूर जोड़िए रिसर्च के सिलेबस में कहीं अगर संभव होगा हायर लेवल पर। और दूसरा सेंट्रल लिमिट थ्योरम, आई होप जोड़ लिया होगा, तो इंडिया में पता नहीं सेंट्रल लिमिट थ्योरम भी बड़ा मिसिंग मिलता है। यस सर, सिलेबस से पिछले लेक्चर में सर आपने बहुत अच्छे से उसको किया था एक्सप्लेन सेंट्रल लिमिट थ्योरम को, सेमेस्टर 4 स्टूडेंट्स ने उसका बड़ा फायदा उठाया और इसीलिए आपको सर दोबारा से हमने इनवाइट किया था। तो पॉपर का मैं जो फॉल्सिफिकेशन का जो कॉन्सेप्ट है ना वो मैं बताता हूँ, एक ऐसे एग्जाम्पल देके लेमैन एग्जाम्पल में देता हूँ बच्चों, उससे क्लास में आएगी। वो कहते हैं कि मान लीजिए मेरे पास ये हाइपोथेसिस है, मैंने ये स्टेटमेंट दिया कि दुनिया में सारे तोते हरे होते हैं, ये मेरी हाइपोथेसिस है, अफर्मेटिव स्टेटमेंट है, रिसर्च हाइपोथेसिस है। प्रश्न है तोतों का रंग क्या होता है, ये मेरा रिसर्च क्वेश्चन है। मेरा टेंटेटिव सॉल्यूशन है तोतों का रंग हरा होता है, ये टेंटेटिव सॉल्यूशन है, अफर्मेटिव स्टेटमेंट है। अब मैं इसको जांचूं कैसे, तो जांचने का तरीका है मैं दुनिया भर के सारे तोते पकड़ूं, उनको चेक करूं हरे हैं या नहीं। एक तो तरीका ये है। दूसरा तरीका ये है कि मैंने एक दूसरी हाइपोथेसिस बनाई, नहीं तोते का रंग हरा नहीं होता है, नल हाइपोथेसिस, और मैंने एक ऐसा तोता ढूंढना शुरू किया जो हरा नहीं होता है। अब मेरा फोकस दुनिया के सारे तोतों को ढूंढने का नहीं है, अब मेरा फोकस ऐसा तोता ढूंढने का है जो हरा नहीं है। राइट, मैं फॉल्सिफिकेशन पर जा रहा हूँ। और जैसे ही मुझको ऐसा तोता मिला जो हरा नहीं, मैं तुरंत से अपनी नल हाइपोथेसिस को एक्सेप्ट, वो रिजेक्ट होने से बचा लूंगा और रिसर्च हाइपोथेसिस को रिजेक्ट कर दूंगा,
नहीं वो गलत बात थी, देखो ये रहा तोता दूसरे रंग का. दिस इज द कॉन्सेप्ट ऑफ फॉल्सिफिकेशन. हम फॉल्सिफाई करके उसको टेस्ट करें. इसीलिए अच्छा जब मैंने कहा तोतों का रंग हरा होता है और जब मैंने दूसरी नल हाइपोथेसिस बनाई तोतों का रंग हरा नहीं होता है, मेरी एज अ रिसर्चर जीत किस में है? जब मैं नल हाइपोथेसिस तोतों का रंग हरा नहीं होता है को रिजेक्ट कर दूं, तभी तो मेरी एक्चुअल रिसर्च हाइपोथेसिस एक्सेप्ट होगी. राइट. इसलिए इन रिजेक्शन ऑफ नल हाइपोथेसिस रिसर्चर विंस. Researcher wins. Yes, Dr. I had just written this down somewhere, so I. All swans are white. Yes. वो अंश वाला example उन्होंने दिया है. जी जी जी. Yes, black swan वाला. True. तो मैंने उसी को तोते से बदल दिया है. जी जी बिल्कुल. Indian को Indian contextualization कर दिया. तो अब मेरे लिए ये आसान काम है. पहली बात falsification की मदद से और मुझको सारे तोते नहीं ढूंढने. दूसरा लेकिन एक्चुअल में क्या है कि मैं अगर इसको अपनी नल हाइपोथेसिस को रिजेक्ट कर दूं तो मेरी रिसर्च हाइपोथेसिस सही हो जाएगी, तो मेरी जीत हो जाएगी. तो रिसर्चर इसीलिए कहा जाता है कि नल हाइपोथेसिस को रिजेक्ट करने में रिसर्चर की जीत होती है. लेकिन अगर मैं जल्दी पांच तोते देख के और छोड़ दूं कि देखो कोई तोता नहीं मिल रहा है, तो इसका मतलब है मैंने जल्दबाजी कर दी, मैं अपनी रिसर्च हाइपोथेसिस को सिद्ध करने के लिए बायस हो गया. राइट. तो मैं सफिशियंट तोते ढूंढूंगा. तो मैं सफिशियंट डेटा कलेक्ट करूंगा. इसलिए हाई लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस हम रखते हैं. मुझको सफिशियंट प्रूफ चाहिए कि हाँ देखो मैंने बहुत ढूंढा लेकिन फिर भी नल हाइपोथेसिस के सपोर्ट में कुछ नहीं मिल रहा है, ये रिजेक्ट हो जा रही है, इसलिए मेरी रिसर्च हाइपोथेसिस सही है. तो मैं अपनी जीत को भी लाने के लिए अपने आप को बायसनेस से भी बचाऊंगा. और तब इसलिए हम हाई लेवल पर जाकर उसको रिजेक्ट करते हैं. सफिशियंट एविडेंसेस लाने के बाद हम रिजेक्ट करते हैं. हमको 100 में से 99 एविडेंस मिल गए, बाय चांस का गेम है ना यहाँ पर, 100 में से 99 मिल गए तो हम रिजेक्ट करने ना लायक होते. ज्यादा से ज्यादा 95 तक हम जाएंगे, नीचे आएंगे. 95 से कम मिले तो हम ना लायक होते रिजेक्ट नहीं करते, फिर हम पे बायसनेस का चार्ज लगेगा. इसीलिए आप सोचिए देखिए आपको कभी लगता नहीं कि 90 पर जाके क्यों नहीं रिजेक्ट कर देते, थोड़ी सी तो वैल्यू कम रह गई थी, 85 पे जाके क्यों रिजेक्ट कर देते. इसका भी एक अलग बैकग्राउंड है, हम एजुकेशनल रिसर्च में कैसे डिसीजन लेते हैं लेवल सेटिंग का, ये मैं कभी किसी और सत्र में आप लोगों से बात करूंगा. ये भी रिसर्च के कॉन्सिक्वेंसेज पर डिपेंड करता है. जैसे मेडिकल साइंस में जहां मेरे पास 100 में से 99 पेशेंट बचाने का टारगेट भी, एक की जान गंवाना भी महंगा सौदा है, तो हम 99 से नीचे जाएंगे ही नहीं, इनफैक्ट हम 99 से भी ऊपर रहने की कोशिश करेंगे. लेकिन एजुकेशनल रिसर्च में जहां 100 में से 95 बच्चे भी सीख जाएं तो हमारे लिए 0.05 लेवल इसलिए बहुत कॉस्टली अफेयर नहीं होता है. हम आसानी से 0.05 पर भी चले जाते हैं. और अभी तो बिल्कुल लेटेस्ट ट्रेंड में जब हम डिसीजन देते हैं खासकर बिहेवियरल साइंसेज में, 100 में से 95 क्या 100 में से 90 स्टूडेंट भी सीख जाए तो भी बड़ा है. इसलिए आजकल जो जितने भी स्टैटिस्टिकल सॉफ्टवेयर हैं वो तो पहले से देते थे, लेकिन रिसर्च का रिपोर्टिंग का ट्रेंड भी बदल रहा है. इसलिए लोग बजाय रिजेक्शन के, बजाय फाइनल डिसीजन मेकिंग के, दे सिंपली पुट ये इतने पर सिग्निफिकेंट है, नाउ यू डिसाइड यू वांट टू एक्सेप्ट दिस डिसीजन और नॉट. दे सिंपली से कि सब मेथड ए मेथड बी से बेहतर इतने परसेंट पर है, इट्स अप टू इट्स ओपन टू यू, यू वांट टू एक्सेप्ट मेथड ए और नॉट. तो ये एक नया ट्रेंड है. ये मैंने अभी टीचर्स के लिए बात कही यहाँ जो हमारे साथी जुड़े हुए हैं. तो ये एक नया तरीका चल रहा है रिसर्च रिपोर्टिंग का आज की डेट में. इसलिए किस लेवल पर मैं जाऊं, 0.05 पर, 0.01 पर, पॉइंट और नीचे जाऊं, ये सब डिपेंड करता है मेरे रिसर्च के आउटकम्स क्या होंगे, कॉन्सिक्वेंसेस क्या होंगे, हाँ मुझसे कुछ होने वाला है क्या. तो मेडिकल साइंस में थोड़ा और स्ट्रिक्ट रहते हैं अपने क्राइटेरिया, लेकिन करते हम यही है कि हमारे पास नल हाइपोथेसिस हम फ्रेम करते हैं, रिसर्च हाइपोथेसिस डायरेक्शनल या नॉन डायरेक्शनल, उसको टेस्ट करने के लिए मैंने नल बनाई, नल को मैंने टेस्ट किया, अपनी रिसर्च हाइपोथेसिस को उसको अल्टरनेटिव के रूप में रखा और नल की जांच करते हुए अपनी रिसर्च हाइपोथेसिस की जांच कर. नल को मैंने बनाया ही इसलिए था कि मैं उसको रिजेक्ट करके अपनी नल हाइपोथेसिस को एक्सेप्ट कर सकूं. तो हम कोशिश ही करते हैं नल हाइपोथेसिस को रिजेक्ट करने की, तो हम या तो उसको रिजेक्ट करने में सक्सेसफुल हो पाते हैं या हम रिजेक्ट करने में सक्सेसफुल नहीं हो पाते. लेकिन मैं हम क्यों टर्म यूज नहीं करते एक्सेप्ट करना, उसके बारे में अगर आप लोग कहें तो मैं 10 मिनट लूं. डॉक्टर निष्ठा हमारे पास कितना टाइम है सर? ले लें आप अधिक सर. कितनी कितनी देर तक?
सर ले लें आप ले लें, नो नो इश्यूज, 4:30 तक ले लें सर. ओके, तो ये बात, ये सिचुएशन हुई. कि हमने नल हाइपोथेसिस बनाई अपनी रिसर्च हाइपोथेसिस की जांच करने के लिए. तो मैं समराइज जरा पहले इस बात को कर देता हूँ, हमारी हाइपोथेसिस तो क्या हुई है. हमने हाइपोथेसिस के दो टाइप देखे शुरू में, दो फॉर्म्स देखे, एक रिसर्च हाइपोथेसिस, दूसरा नल हाइपोथेसिस. रिसर्च के हमने फर्दर दो टाइप देखे, डायरेक्शनल नॉन डायरेक्शनल. और रिसर्च हाइपोथेसिस को ही जब हमने नल के अल्टरनेटिव में रखा तो हमने इसको कहा अल्टरनेटिव हाइपोथेसिस. बस इतनी टाइप की हाइपोथेसिस होती है, बाकी सब किताब में पेज बढ़ाने के लिए लोग यूज करते हैं. कोई कहता है कोरिलेशनल हाइपोथेसिस, कोई कहता है डिफरेंशियल हाइपोथेसिस, अगर वो डिफरेंस बता रही तो डिफरेंशियल हाइपोथेसिस, कोई कहता है अगर कोरिलेशन बता रही तो कोरिलेशन हाइपोथेसिस. वो सब कहने भर के तरीके हैं, बेसिक फंडामेंटल फॉर्म्स एंड टाइप्स यही वाले हैं. अब इसके अलावा जब एक सिचुएशन आती है, ये जो लाइन मैंने बोली थी कि रिसर्च में हम रिसर्च हाइपोथेसिस बनाते हैं, कुछ लोग जो डायरेक्ट लिख देते हैं कि आई हैव फ्रेम्ड नल हाइपोथेसिस इन माय रिसर्च. अगर आप रिसर्च हाइपोथेसिस बना रहे हैं तो उसकी जांच के लिए नल बनाएंगे, वो अलग बात है. लेकिन रिसर्च में कायदे में आपको रिसर्च हाइपोथेसिस, आपको नल का कहना चाहिए कि जब आप फोर्थ चैप्टर में पहुंचेंगे तब आप कहेंगे कि टू टेस्ट माय रिसर्च हाइपोथेसिस आई फ्रेम्ड दिस नल हाइपोथेसिस एंड केप्ट माय रिसर्च हाइपोथेसिस एज एन अल्टरनेटिव एंड देन यू टेस्ट नल हाइपोथेसिस देयर एंड टेक डिसीजन अबाउट योर रिसर्च हाइपोथेसिस. ओके, ना भी लिखें तो कम से कम ये गलती आप लोग ना करें एमएड डिसर्टेशन या एमएड डिसर्टेशन लिखते समय कि ऊपर हेडिंग डालें रिसर्च हाइपोथेसिस और नीचे लिख दें उसको नल फॉर्म में. ओके, सो स्टूडेंट्स माइंड इट, रिसर्च हाइपोथेसिस के अंदर अफर्मेटिव स्टेटमेंट आएंगे. अगर आप ऊपर हेडिंग डाल दें, लिख दें कि केवल हाइपोथेसिस लिखें और कहें कि इसमें रिसर्च हाइपोथेसिस मैंने नल में रिसर्च के बदले में नल लिखी है, तो हम वहां मेंशन करेंगे फिर स्पेसिफाई करके. क्या प्रश्न है आपका, एक मिनट, दिख नहीं रहा है मुझे. सुदेश लिख रही है, मेरी आवाज आ रही है डॉक्टर? हाँ जी, हाँ जी, यस सर, यस सर. सर क्वेश्चन है सुदेश का, इफ वी इफ द रिसर्च क्वेश्चन इज व्हाट इज द लेवल ऑफ प्रॉब्लम सॉल्विंग एबिलिटी इन स्टूडेंट्स देन कैन वी फ्रेम इट इन द फॉर्म ऑफ नल हाइपोथेसिस. मेरी आवाज अभी आ रही है, कुछ नेटवर्क की दिक्कत हो गई है? नहीं नहीं सर, आ रही है आपकी आवाज. ओके, मैंने नेटवर्क स्विच किया है अभी. इफ द रिसर्च क्वेश्चन इज व्हाट इज द लेवल ऑफ प्रॉब्लम सॉल्विंग एबिलिटी इन स्टूडेंट्स दे कैन देन कैन बी फ्रेम इन द फॉर्म ऑफ नल हाइपोथेसिस. सुदेश, कोई भी क्वेश्चन क्यों ना हो, आपका कॉन्सेप्ट यही है कि आप बनाएंगे रिसर्च में, आप रिसर्च हाइपोथेसिस बनाते हैं और उसको टेस्ट करने के लिए आप नल फॉर्म से उसकी मदद से टेस्ट करते हैं. ओके, तो क्वेश्चन के बदलने से वो कॉन्सेप्ट नहीं बदलेगा. आवाज आई है? यस सर, यस सर, यस सर, आपको आ रही है सर हमारी आवाज? पता नहीं मेरे पास, हाँ अब आनी शुरू हुई, पिक्चर स्टिल हो गई थी. ओके, तो सुदेश आपको आंसर मिल गया जो मैंने बोला अभी? सुदेश, यस सर, आपको आंसर मिल गया जो मैंने बोला अभी? सर प्लीज रिपीट कर दो पहले आवाज. मैंने ये कहा कि किसी भी रिसर्च क्वेश्चन के होने से वो कॉन्सेप्ट नहीं बदल जाएगा बेटा. कोई भी रिसर्च क्वेश्चन क्यों ना हो, तरीका वही होगा, उसमें रिसर्च हाइपोथेसिस बनेगी और उसको जांच करने के लिए आप नल हाइपोथेसिस की मदद से उसकी जांच करेंगे. ओके, ओके सर. तो जहां भी आप रिसर्च की जांच स्टैटिस्टिकली कर रहे हैं वहां नल बनेगी ही बनेगी. ओके, लेकिन उसको नल को आप रिसर्च हाइपोथेसिस नहीं कहेंगे, वहां पर ये मैंने कहा नल को नल हाइपोथेसिस ही कहिए. ओके, ओके सर. सर एक और क्वेश्चन है, शिखा लिखती है कि व्हाट डू वी डू इफ वी डोंट गेट द एग्जैक्ट रिव्यूज रिलेटेड टू आवर स्टडी. पहली बात, ऐसा नहीं होता है. जिस लेवल पर आपने, जिस स्टूडेंट है ना कोई, इन्होंने क्वेश्चन पूछा है. Yes, sir. Okay. हाँ शिखा,
ये क्वेश्चन होता है, लेकिन आपके लेवल पर जिस तरीके से आप पूछ रहे हैं, दो सिचुएशन होती है। पहली बात तो रिसर्च लिटरेचर का रिव्यू का ना होना और हमारा ढूंढ ना पाना, दो अलग अलग चीजें। यस सर। तो इंस्टेड ऑफ सेइंग के नहीं है, हमको कहना चाहिए द रिसर्चर कुड नॉट लोकेट। यस सर। सेकंड थिंग, कोई भी रिसर्च प्रॉब्लम यूरेका नहीं होती, वैक्यूम में नहीं होती। दैट्स 100% कितनी भी नहीं क्यों ना हो प्रॉब्लम, वैक्यूम में नहीं होती, उसका कुछ ना कुछ ओरिजिन जरूर होता है। yes, वही आपका रिव्यू है। रिव्यू का मतलब सिर्फ ये नहीं है कि उसमें लोगों ने पीएचडी कितनी कर रखी है, स्टैटिस्टिक्स कितनी लगा रखी है, यही नहीं है केवल। यस सर। रिव्यू, अब मैं एक एग्जांपल देता हूं यहां पर। शुरू में इंडिया में इमोशनल इंटेलिजेंस का, जब डेनियल गोलमैन ने 95 में किताब लिखी, गार्डनर ने कभी बहुत पहले जिक्र किया था, लेकिन 95 में जब गोलमैन ने किताब लिखी, डेनियल गोलमैन ने इमोशनल इंटेलिजेंस के ऊपर, तब से वो कॉन्सेप्ट वर्ल्ड वाइड पॉपुलराइज हुआ। उसके बाद इंडिया में जिन लोगों ने काम किया, दो तीन लोग उसमें से पायनियर है इंडिया में, प्रोफेसर के एस मिश्रा ने इलाहाबाद में काम शुरू किया, प्रोफेसर जे के जोशी ने मुंबई में काम शुरू किया, प्रोफेसर कुमायूं के जो पहली थी माला करके रिसर्च स्कॉलर थी उनकी, जिसने पहला वर्क किया इमोशनल इंटेलिजेंस का, उसने सिर्फ और सिर्फ ये कलेक्ट किया कि दुनिया भर में न्यूज़पेपर और जगह जगह क्या डिस्कशन चल रहा है इस तरह की घटना। दैट इज ऑल्सो रिव्यू। वेन यू सी कि अपनी क्लास में आपने ऑब्जर्व किया कि स्टूडेंट है कुछ जो कभी कभी अचानक से तेजी से गुस्सा हो जाता है दोस्तों से बात करते समय, उसकी दोस्ती बहुत दिनों तक चलती नहीं, इसका मतलब है कि जो इमोशनल इंटेलिजेंस का डायमेंशन है हैंडलिंग रिलेशनशिप, उसमें वो प्रॉपर नहीं है। तो ये सारी चीजें भी रिव्यू बनाती है। रिव्यू का मतलब सिर्फ पीएचडीज और डिजर्टेशन का होना नहीं है। वो जो पीएचडी और डिजर्टेशन वाला आप जो करते हैं, वो कॉमनली स्पेसिफिक मेथोडोलॉजी चूज करने के लिए होता है। तो अगर आपका रिसर्च टॉपिक इतना नोवेल है, इतना बिल्कुल नया है, जिस पर क्वांटिफाइड रिसर्च, क्वांटिटेटिव रिसर्च अभी नहीं हुई है या आप नहीं लोकेट कर पा रहे, देन यू यूज योर कॉमन सेंस एंड डिसाइड योर रिसर्च मेथोडोलॉजी, देन यू डिसाइड योर ओन स्टैटिस्टिकल टेक्निक्स अकॉर्डिंग टू सिचुएशन, क्योंकि उनकी अपनी कंडीशंस तो है ही ना सबकी, तो ऐसा उसमें होता है। मतलब ये था कि मैं गूगल में टाइप करूं और पहला ही मुझे एकदम पेज पे जो चीज दिख जाए वो मेरा रिव्यू होना चाहिए। इसीलिए मैंने वो आंसर दिया कि ये अगर स्टूडेंट का क्वेश्चन है तो क्योंकि वी यूजुअली वी ऑल फेस सच क्वेश्चंस फ्रॉम द स्टूडेंट। यस सर कि नहीं मिल रहा है सर रिव्यू, बस वही है, पहले दो तीन पेज में अगर गूगल के नहीं दिखा तो मतलब नहीं है कुछ भी। ओके। So I was saying that वो जो सिचुएशन हुई, नल हाइपोथेसिस हमने बनाई, अपनी रिसर्च हाइपोथेसिस की जांच करने की शुरू की। अब वो नल हाइपोथेसिस की जांच कैसे होती है? क्या मैंने डॉक्टर निष्ठा पिछले बार वो कहानी सुनाई थी जज वाली? यस सर सुनाई थी सर। सुनाने की जरूरत है क्या उसको फिर से? सर सुना दीजिए। हाँ। ओके। कैसे हम जांच करते हैं? देखिए क्यों मैंने ये वर्ड कहा कि डोंट यूज टर्म एक्सेप्टेड, इसको एक दोनों में केस एनालॉगस लेके चलूंगा। अभी जितनी देर से हम बात कर रहे हैं लड़के लड़कियों के आईक्यू वाली, और कैसे होता है एक्चुअली, और यही होता ही हाइपोथेसिस जांच का तरीका। हम ये एक्चुअल में भी करते हैं। एक एग्जांपल मैंने पिछली बार लिया था, मैं फिर से बोल लेता हूँ कि जज, एक अदालत लगी हुई है और मुकदमा चल रहा है, तो पुलिस ने पेश किया किसी व्यक्ति को ये कह के कि ही इज गिल्टी, किसी भी देश किसी भी अपराध के लिए, किसी भी क्राइम के लिए ही इज गिल्टी। यू नोट दिस, द रिसर्च क्वेश्चन इज वेदर द पर्सन इज गिल्टी, दिस इज माय रिसर्च क्वेश्चन। यस सोनाली सिंह, यस मैंने ये कहानी सुनाई। ओके थैंक यू मैम। पुलिस कह रही है कि द रिसर्च क्वेश्चन इज वेदर द पर्सन इज गिल्टी, दिस इज द पॉइंट ऑफ इन्वेस्टिगेशन। तो यही रिसर्च में होता है, कोई कोई रिसर्च क्वेश्चन होता है आपके पास। पुलिस ने एक हाइपोथेसिस बनाई और कहा कि द पर्सन इज गिल्टी और जज के सामने पेश किया। ये कौन सी हाइपोथेसिस बनी? द पर्सन इज गिल्टी। स्टूडेंट्स में से आंसर चाहिए। ये रिसर्च हाइपोथेसिस है या नल हाइपोथेसिस? रिसर्च हाइपोथेसिस। रिसर्च हाइपोथेसिस, अफर्मेटिव स्टेटमेंट है। ओके। अब जज के पास जब ये कहा, जज ने कहा कि नहीं मैं आपकी बात केवल ऐसा नहीं मानता, यू मस्ट बी बायस्ड, तो मैं अपनी एक हाइपोथेसिस बनाता हूं और फिर दोनों को हम देखेंगे। तो जज ने हाइपोथेसिस बनाई द पर्सन इज नॉट गिल्टी। ये कौन सी हाइपोथेसिस है?
नल हाइपोथेसिस। तो रिसर्च अब जज कहता है कि नाउ आई प्रूव्ड माय नल हाइपोथेसिस, यू ब्रिंग एविडेंसेस ऑफ बीइंग गिल्टी, वो व्यक्ति गिल्टी है, इसके लिए आप एविडेंस लाना शुरू करिए, एंड यू रिजेक्ट माय नल हाइपोथेसिस। इफ यू ब्रिंग सफिशिएंट एविडेंसेस, सो आई विल रिजेक्ट माय नल हाइपोथेसिस एंड एक्सेप्ट योर हाइपोथेसिस। पुलिस से कह रहा है जज, जज ने कहा पुलिस को कि आप सफिशिएंट एविडेंसेस लेके आए इसके गिल्टी होने के, तो मैं अपनी नल हाइपोथेसिस को रिजेक्ट कर दूंगा और आपकी हाइपोथेसिस को एक्सेप्ट कर लूंगा, इसको पनिशमेंट दे। और कहा कि सर कितने एविडेंस चाहिए, तो ठीक है मुझको 100 एविडेंस, 100% एविडेंस ला के दीजिए। 100% के लिए मैं परसेंटेज का 100 ले लेता हूँ सीधा सीधा, तो मुझे 100 एविडेंस ला के दीजिए। तो पुलिस स्टार्ट्स ब्रिंगिंग एविडेंसेस। जज ने कहा कि ठीक है अगर 100 नहीं ला पाते हो तो 99 ले आओ। चलो 99 नहीं ला पाते, 95 ले आओ, लेकिन 95 से कम लाए तो नहीं मानूंगा मैं, मुझे आई नीड एटलीस्ट 95% एविडेंस कि हाँ ये गिल्टी है। तो पुलिस स्टार्ट्स ब्रिंगिंग, कैन यू कोरिलेटेड 99% 95% 0.01 लेवल 0.05 लेवल, ये वो चीज। यस सर, यस सर। लड़के जो अभी हम पहली रिसर्च की बात कर रहे थे, हमने हाइपोथेसिस बनाई लड़के लड़कियों में अंतर है, नल बनाई लड़के लड़कियों में अंतर नहीं है, तो हम लड़के लड़कियों में अंतर के एविडेंस लाना शुरू करें, यानी कि लड़कों का आईक्यू का डेटा कलेक्ट करें, लड़कियों का आईक्यू का डेटा कलेक्ट करें, दोनों में डिफरेंस देखें, अगर दोनों में डिफरेंस के एविडेंस उसको मिलते रहे तो मैं अपनी नल को रिजेक्ट कर दूंगा। यही तो आप करते हैं टी टेस्ट में अक्षर में। तो आप सफिशियंट एविडेंसेज लेके आइए डिफरेंस के, अदालत में पहुंचिए सफिशियंट एविडेंसेज लेके आइए उसके गिल्टी होने की, तो पुलिस एविडेंस लाना शुरू करती है, एक एविडेंस, दो, तीन, चार, पांच, दस, बीस, पच्चीस। मान लीजिए पुलिस कुड ब्रॉट 90 एविडेंसेस, तो में से 90 एविडेंसेस पुलिस को मिले कि हाँ ये गिल्टी है, लेकिन जज ने तो कहा था मुझको 95 चाहिए मिनिमम, तो जज अपनी नल हाइपोथेसिस रिजेक्ट करेगा या नहीं करेगा? बताइए भाई, उसको 95 चाहिए थे रिजेक्ट करने के लिए, वो रिजेक्ट नहीं करेगा ना? नहीं रिजेक्ट करेगा, तो नल हाइपोथेसिस रिजेक्ट नहीं करेगा। डिसीजन क्या देता है जज? इन लैक ऑफ सफिशिएंट एविडेंसेस द पर्सन इज सेट फ्री, पर्याप्त सबूतों के अभाव में। जज ये नहीं कह रहा है दैट पर्सन इज इनोसेंट, नो, वो कहता है नॉट गिल्टी। नॉट गिल्टी वाली जो सिचुएशन है वो अपनी नल हाइपोथेसिस नॉट गिल्टी को रिजेक्ट नहीं कर रहा है, रिटेन कर रहा है। ठीक है, राइट। लेकिन आप सोचिए कि अगर वो कहता है कि मेरी नल हाइपोथेसिस एक्सेप्टेड, जब आप कहते हैं एट 0.05 लेवल, तो 0.05 लेवल का मतलब है 100 में से 95 प्रूफ उस बात की है। If judge says my null hypothesis is accepted at 0.05 level, null hypothesis क्या थी? The person is not guilty. इसका मतलब है कि not guilty होने के 95% सबूत उसको मिल गए, जबकि ऐसा नहीं है। 90 सबूत तो पुलिस ला ही चुकी थी और वो guilty होने के प्रूफ थे। तो जज सिर्फ ये कह रहा है कि sufficient evidences नहीं है कि इसको सजा दी जा सके, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि innocent है, इसलिए वो accept नहीं कर रहा है, वो अपनी null hypothesis को reject नहीं कर रहा। दोनों में डिफरेंस हो गया। बिल्कुल इसी तरीके से व्हेन यू आर टॉकिंग अबाउट बॉयज एंड गर्ल्स, तो जब आप एविडेंस लाना शुरू कर रहे हैं डिफरेंस के, एक एविडेंस, दो एविडेंस, दस एविडेंस, बीस एविडेंस, तीस एविडेंस डिफरेंस के, तो आप जब अगर रिजेक्ट नहीं कर पाए, सफिशियंट एविडेंसिस नहीं मिले, तो आप ये कह रहे हैं कि आपको सफिशियंट एविडेंसिस नहीं मिले, आपको दोनों के इक्विवेलेंस के एविडेंस नहीं ला रहे थे। The moment you say null hypothesis is accepted, तो इसका मतलब आप ये कह रहे हैं there is no significant difference among boys and girls, आप इस बात को accept कर रहे हैं। अगर आपको इस बात को accept करना था तो आपको equivalence के evidence लाने थे। Are you getting my point? आपको सबूत बराबरी के लाने थे 95 to accept your null hypothesis at 0.05 level, आपको 100 में से 95 proof बराबरी के लाने थे, जबकि आप तो शुरू से डिफरेंस के सबूत इकट्ठा कर रहे हैं। यू आर टेस्टिंग
difference, significance difference, you are not testing for equivalence. Accepting null hypothesis means establishing equivalence. Not rejecting null hypothesis means that sufficient evidences or difference are not there. ये इंग्लिश ग्रामर के हिसाब से दोनों टर्म एक जैसे दिखाई पड़ते हैं, लेकिन स्टैटिस्टिकल प्रोसीजर में दोनों उलट हो जाती है एकदम. द मोमेंट आई सेड दैट पी वैल्यू इज नॉट सिग्निफिकेंट, हेंस माय नल हाइपोथेसिस इज एक्सेप्टेड एट 0.05 लेवल, इट मींस आई एम सेइंग दैट आई हैव 95% एविडेंसेस ऑफ इक्विवेलेंस. जबकि मैं शुरू से डिफरेंस टेस्ट कर रहा था, मेरा सारा डेटा कलेक्शन, मेरी सारी रिसर्च डिफरेंस के लिए चल रही. That's why we don't say rejected. Either we rejected or we say we don't have sufficient evidences to reject my null hypothesis. So I failed to reject. इसलिए आप अच्छी रिसर्च की किताबें देखें तो उनमें टाइप वन टाइप टू ये सब भी जहां लिखे देखेंगे आप पाएंगे वो लिखेंगे रिजेक्ट और फेल टू रिजेक्ट. They don't say accept. John W. Best भी यही लिखता है, उसकी किताब भी देखिए, उसके चैप्टर 11 को देखिए, इन्फरेंशियल स्टैटिस्टिक्स वाला चैप्टर जो है उसने भी यही टर्म यूज की है. गैरेट की किताब बहुत अच्छी मानी जाती है स्टैटिस्टिक्स में, है भी अच्छी, उसमें कोई शक नहीं है, लेकिन गैरेट की किताब में दो मेरे ऑब्जर्वेशन है, एक सैम्पलिंग को लेकर कहीं कुछ कंफ्यूजन है उसकी किताब में, और दूसरा उन्होंने जहाँ टाइप वन टाइप टू लिखा है वहां नल हाइपोथेसिस एक्सेप्टेड टर्म लिखा है जो कि टेक्निकली मेरे करेक्ट नहीं है. ओके अभी 4:30 बज गए हैं, आप मुझे दिख रहे हैं डॉक्टर राणा के, डॉक्टर गुप्ता के, अभी आज के लिए इतना ही. जो चीजें जो प्रश्न आते हैं उनके कभी किसी और मौके पर उत्तर दिए जाएंगे. सो थैंक यू एवरीवन, थैंक यू फॉर योर पेशेंट लिसनिंग एंड थैंक यू प्रोफेसर गुप्ता एंड डॉक्टर राणा फॉर हैविंग मी हियर कॉलेज एमआई हियर. थैंक यू वेरी मच, गुड इवनिंग. थैंक यू सर, लेट अस वेट फॉर वोट ऑफ थैंक्स. प्रोफेसर अदित गुप्ता, प्रिंसिपल मायर कॉलेज ऑफ एजुकेशन, डॉक्टर मूरा शर्मा, हेड पीजी डिपार्टमेंट मायर कॉलेज ऑफ एजुकेशन, स्टाफ एंड स्टूडेंट्स, I deem it my proud privilege to propose formal vote of thanks on behalf of Center for Educational Research, MAER, to this august gathering here. My deep regards and thanks to Professor Kaushal Kishore, Head and Dean, Central University of South Bihar, Gaya, who has been an excellent teacher and an eminent expert in the field of educational research, for deliberating on a very pertinent topic, hypothesis forms and testing. We are greatly encouraged by your gracious virtual presence and immensely benefited by your scholarly lecture, sir. I am grateful, indeed grateful to you, sir, for sparing time from your valuable schedule to be with us and deliberate on the said topic, and that too on a very short notice. Thank you, sir. I take this opportunity to express my sincere thanks to our young and dynamic principal, Dr. Adit Gupta, who has been encouraging the conduct of such research-related activities in the college. I thank sir for providing all the logistic support. I would like to extend my sincere thanks to Dr. Moora Sharma, Head PG Department, Mayer College of Education in absentia, for providing moral support in organizing this event. I would like to express my deep thanks to my colleagues, Dr. Bharti Tandon, Dr. Bindu Dua, Mrs. Saika, Mrs. Ruchika, for their unconditional support and executing their duties in time. I am grateful to Mr. Naveen for providing technical assistance. And I am thankful to all the first and fourth semester students from PG department and MPhil students also for being patient listeners and making the lecture interactive. Thanks one and all. थैंक यू सो मच सर. हर बार आप आते हो तो कोई नई चीज सीखने को मिलती है, और इसीलिए आपको सुनने का और आपसे जुड़ने का बहुत मजा आता है, और अब यही इच्छा है कि जल्दी से आपसे फिजिकल मुलाकात हो और मायर कॉलेज की हॉस्पिटैलिटी का मौका दीजिए, जम्मू आइए और हमारे साथ और जुड़िए और अच्छे काम हम इकट्ठे मिलके कर पाए. जरूर जरूर, एंड आई एम रियली हैप्पी डॉक्टर गुप्ता कि आप पूरे टाइम जुड़े रहे, और ये आपका बड़ापन है कि और ये अलाइनमेंट में देख रहा हूँ जो आप प्रमोट कर रहे हैं. थैंक यू. राइट सर, थैंक यू सो मच जी. थैंक यू डॉक्टर निष्ठा. थैंक यू ऑल द स्टूडेंट्स एंड टीचर्स, इट वाज अ वंडरफुल इंटरेक्शन, आई होप इट वाज बेनिफिशियल टू एवरीबॉडी. यस सर, नो डाउट सर. थैंक यू. सो डॉक्टर, मे आई लीव नाउ? यस सर, थैंक यू सर.